गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर फॉर पार्टिसिपेटरी रिसर्च एक्सरसाइज इन संसद आदर्श ग्राम योजना विलेज संगावली कठुआ जम्मू. अपार्ट फ्रॉम टीचिंग सोशल वर्क ही इज ऑल्सो वर्किंग in research and field action projects of government of india and with some non government organizations working for in the field of social welfare and development. So I welcome Dr. Mohammed Uzair in this subject refresher course and request him to start his presentation on a very important theme related to environmental studies. Mohammed Uzair sahab, thank you very much, sir. I am very much thankful to you, sir, for providing me the opportunity. And good morning, everyone. Am I audible? Good morning, sir. Thank you very much. This is not going to be a lecture. Rather, this is going to be a discussion session because I think you have attended almost 15 days and you must be listening to various issues of environmental protection. So based on our social work experience, what we will do is we will try to discuss some of the important issues regarding environmental conservation and environmental protection. And based on those issues, we will also try to find out various constraints and various challenges which we encounter and which everybody encounters when it comes to sustainable development or ensuring that, yes, environment is protected. And in the process of understanding those constraints and challenges, we will also try to find out what is the effective way of bringing sustainability into action so that we can ensure that even if we are not there, even if we have terminated our services, the efforts which we have put into are sustainable, means they are self-sustained by the community itself. In this process, before starting that, I would like to ask you that do you want me to continue the entire presentation in English only, or do you want to have a mix of language? Because I'll be comfortable in bilingual, sir. Both languages, sir. Okay, theek hai. Thank you. Okay, theek hai. So if my screen is also visible, I hope. Yes, sir. Good morning, sir. So the topic which I chose is empowering communities for sustainability, the role of social and behavioral change communication in environmental protection. The reason why I chose this topic is because there are a lot of issues when we think of bringing sustainable change in the communities. There are various efforts which we put into, because of course every academician right now is also engaged in various community outreach services. They might be associated with NSS, they might be associated with Unnat Bharat Abhiyan, Swachh Bharat Abhiyan. So I'm hoping that everyone of us has done something for the community. सब लोगों ने कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से, कभी श्रमदान के माध्यम से या कभी किसी और तरीके से, स्वच्छ भारत अभियान की एक्टिविटीज करी होंगी जरूर, मैं इस चीज की उम्मीद करता हूँ जी. तो एक बहुत बड़ा सवाल ये आता है, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इज, इवन इफ वी आर पुटिंग अ लॉट ऑफ एफर्ट्स, जैसे कि आप किसी कम्युनिटी में गए और आपने जाकर वहां पर सफाई करी और किसी कम्युनिटी में कूड़ा है, मतलब प्रॉब्लम ऑफ सैनिटेशन, प्रॉब्लम ऑफ वेस्ट. फॉर एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन हम लोग जाते हैं, वो एज ए वॉलंटियर सफाई करेंगे, बहुत मेहनत लगती है, इसमें कोई शक नहीं है. आपने एक प्लेस को पूरा क्लीन भी किया है, सब कुछ हुआ है, पर ये बहुत एक कॉमन चीज है कि जब लौट कर आप अगले दिन देखेंगे तो यू विल फाइंड कि वो कूड़ा वहीं के वहीं. तो आप, मुझे लगता है कि आप इस चीज को रिलेट कर पा रहे हैं जी. सो इफ यू आर एबल टू रिलेट दैट, कि ऐसी क्या वजह है कि जब इतना ज्यादा मेहनत की गई है,
सफाई का अभियान शुरू किया गया, लोगों ने सफाई करी मिलकर, सब लोगों ने, हम लोग भी गए, आप लोग भी कहीं ना कहीं गए होंगे, लेकिन प्रॉब्लम तो वही की वही, एंड प्रॉब्लम इज नॉट सॉल्व। जी सेम केस हम लोग देखते हैं अदर सोशल प्रॉब्लम्स विच वी हैव इन द सोसाइटी, सच एज इलिटरेसी, सच एज ड्रग अब्यूज, सैनिटेशन एंड अदर प्रॉब्लम्स ऑल्सो। कि जैसे ड्रग अब्यूज का केस है, आपने किसी इंसान को काफी समझाया एंड यू सेंट दैट पर्सन फॉर एनी रिहैबिलिटेशन सेंटर। ये कॉमन चीज है जो कि देखी जाती है कि द मूवमेंट अ पर्सन हैज स्टेप्ड आउटसाइड द रिहैबिलिटेशन सेंटर विल अगेन स्टार्ट टेकिंग ड्रग्स। तो रिलैप्स के केसेस वापस आ गए, क्योंकि ये सवाल लोगों के मन में होता है कि ऐसी क्या कमी रह जाती है हम लोगों के एफर्ट में। बिकॉज आई एम श्योर दैट सम ऑफ यू माइट ऑल्सो बी एंगेज्ड विद सम एनी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन वर्किंग फॉर सोशल वेलफेयर एंड डेवलपमेंट। कोई और ऐसे हैं तो अपने हैंड रेज कर सकते हैं, बता सकते हैं कि समबडी माइट हैव वर्क्ड विद एनी एनजीओ। जी सो इफ यू आर वर्किंग विद एनी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन फॉर एनी एफर्ट, ये एक सबसे बड़ा चैलेंज है जो कि हमेशा हम सबके मन में आता है कि इवन इफ वी आर पुटिंग सो मच एफर्ट, रैली हम लोग निकालते हैं, प्रोग्राम्स हम लोग करते हैं, व्हाट इज द मिसिंग एस्पेक्ट थ्रू विच वी आर नॉट एबल टू इंश्योर सस्टेनेबिलिटी। वो ऐसा क्या चीज मिस हो जाती है कि जिससे हम लोग सस्टेनेबिलिटी को इंश्योर नहीं कर पा रहे। In that process, today we are going to understand that what is the process or understanding of community organization. Is my slide visible now? The second slide. I want to know that if this is working. No, sir. Not moving. No, my second slide is not moving. Okay. Take a second. So let me do that again. I will share the screen again so that my slide. Can be visible to you. Is it moving now? No, sir. No, sir. First slide. Okay. So now I think it is okay. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So I'll not do the full screen. There might be some problem with the full screen. Anyway, so in the process of that. Ensuring sustainability, what is the most important concept is community organization, which we also teach as a method of social work. As the name is suggesting, community organization means we are organizing something. जैसे कि हम लोग किसी चीज को एक organized way में करने की जब कोशिश करते हैं, when community itself will become self-sustainable, so that देखिए अल्टीमेट एम किसी भी डेवलपमेंट प्रोग्राम का क्या होता है, व्हाट इज द अल्टीमेट एम ऑफ एम्पावरमेंट। जब हम एम्पावरमेंट की बात करते हैं, एम्पावरमेंट इंश्योर्स दैट अ पर्सन हैज सफिशिएंट स्किल, सफिशिएंट विल पावर, है ना, इन ऑर्डर टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स व्हिच द पर्सन इज एनकाउंटरिंग और विल एनकाउंटर इन नियर फ्यूचर। किसी भी इंसान के अंदर एम्पावरमेंट तभी आता है कि जब वो इंसान अपनी खुद की परेशानियों को दूर करने की क्षमता या कुवत रखता हो। सो ये जो एक एम्पावरिंग कम्युनिटीज का कॉन्सेप्ट है, कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन का, ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, क्योंकि इन ऑर्डर टू इंश्योर दैट सस्टेनेबल एनवायरमेंटल चेंज, वही सारी दिक्कतें जो हम लोग फेस कर रहे हैं, गंदगी है, कूड़े की जगह नहीं हट रही है, देयर आर लॉट ऑफ एफर्ट्स। मैं अभी रिसेंट अलीगढ़ में मैं ये एफर्ट्स देख रहा हूँ कि जिस एफर्ट्स में एज अ पार्ट ऑफ कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन और एम्पावरमेंट, कहीं थोड़ा सा एक लिंक जो मिसिंग है, लेकिन फिर भी जो एफर्ट्स है टूवर्ड्स एडमिनिस्ट्रेशन इज दैट वेर एवर दे आर फाइंडिंग एनी प्लेसेस वेयर पीपल आर थ्रोइंग गार्बेज, व्हाट दे आर डूइंग इज दे आर पुटिंग सम चेयर्स, they are making that place as a pakka place first of all, then they are putting some chairs and they're also in some places they are putting some plants taki logo ko ye lage ki saaf sutrai hai, ab yahan pe kooda na fekein,
So I have observed that in some places that thing has completely worked. उस चीज का ठीक हुआ. In some places the efforts are not working. ये मैंने खुद भी देखा है कि उस जगह पे जहां पर कहीं जगह पे एकदम परफेक्ट हो गया, कहीं जगह पर ये हुआ कि अभी भी उन्हीं प्लांट के ऊपर लोग कूड़ा फेंक रहे हैं. तो इसका मतलब ये है कि देयर इज अ लिंक विच इज मिसिंग एंड दैट लिंक कैन बी इंश्योर्ड थ्रू कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन विच सेज दैट इन ऑर्डर टू ऑर्गेनाइज द कम्युनिटी, किसी कम्युनिटी को ऑर्गेनाइज करने के लिए जब कम्युनिटी खुद अपनी दिक्कतों को सॉल्व कर सके, मतलब सेल्फ सस्टेनेबल कम्युनिटी हो जाए, क्योंकि अल्टीमेट एम इज द सेल्फ सस्टेनेबल कम्युनिटी व्हेन इट कम्स टू एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन. क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है कि हम लोग हमेशा एक जगह पर नहीं रह सकते, हम लोग हमेशा एक एफर्ट पे काम नहीं कर सकते, और इवन इफ वी आर डूइंग और इवन इफ वी आर पुटिंग एफर्ट ऑन द सेम इशू ओवर एंड ओवर अगेन, इसका मतलब यही है कि कहीं ना कहीं कि हम लोग सस्टेनेबिलिटी इंश्योर नहीं कर रहे. एम्पावरमेंट तो का मतलब ही ये है कि जब इंसान खुद अपने आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सके, इतनी कैपेसिटी हम उसकी डेवलप करें, एंड दैट ऑल कैन बी इंश्योर्ड थ्रू कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन विच स्टेट्स दैट इट इज द प्रोसेस बाय विच कम्युनिटी आइडेंटिफाइज इट नीड्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, ऑर्डर्स और रैंक्स दीज नीड्स और ऑब्जेक्टिव्स, डेवलप्स द कॉन्फिडेंस एंड विल टू वर्क एट दोज नीड्स और ऑब्जेक्टिव्स एंड फाइंड्स द रिसोर्सेज विच आर इंटरनल और एक्सटर्नल टू डील विद दीज नीड्स और ऑब्जेक्टिव्स एंड टेक्स एक्शन इन रेस्पेक्ट ऑफ देम एंड इन डूइंग सो एक्सटेंड एंड डेवलप कोऑपरेटिव एंड कोलैबोरेटिव एटीट्यूड एंड प्रैक्टिसेस इन द कम्युनिटी. दिस इज अ प्रोसेस ऑफ कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन. एक बहुत ही होलिस्टिक डेफिनेशन है कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन की, विच हैज बीन गिवन बाय एम जी रॉस इन 1955. लेट मी बाइफरकेट this these process. ये एक ऐसा process है. First important part is identification of needs and objectives. सबसे important चीज है कि community की need identification means assessment of needs and problems. So you have to identify and assess the needs and the problems of the community. Community members are encouraged to express their views. ये एक इतना important चीज है आइडेंटिफिकेशन ऑफ नीड्स कि अगर ये चीज सही से हो जाए तो आपकी 50% प्रॉब्लम इज सॉल्व्ड. क्यों? क्योंकि इसमें ये नहीं कहा गया है कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ नीड्स बाय यू बट आइडेंटिफिकेशन ऑफ नीड्स बाय द कम्युनिटी. इन दोनों में बड़ा फर्क है, इतना इंपॉर्टेंट फर्क है इन दोनों में कि जब तक कम्युनिटी के लोग खुद से means unless and until the community itself is not recognizing that yes this is a problem, you cannot find sustainable solution. अब इसको आप इस तरीके से समझिए कि आपकी problem आप ज्यादा बेहतर तरीके से जानते हैं बनिस्बत किसी और के, लेकिन जब तक कि आप उसको खुद problem नहीं मानेंगे तब तक solution क्यों ढूंढेंगे. For a very simple example, which I want to give you, which I usually give in my class also, is किसी को ये realize करवाना कि ये problem है is the bigger challenge. इतना आसान नहीं है. Community organization cannot happen, cannot be ensured in one day. Empowerment takes time. Social change is a gradual process, है ना? यही हम लोग पढ़ते भी हैं. अब जैसे कि एक बड़ा बेसिक सा एग्जांपल है कि अगर आप किसी से ये कहते हैं कि यू आर अ ड्रग एडिक्ट एंड यू शुड डू समथिंग अबाउट इट, द यूजुअल पर्सन विल से कि भाई मैं ड्रग एडिक्ट नहीं हूं, आई कैन क्विट व्हेनेवर आई वांट, मैं ड्रग एडिक्ट थोड़ी ना हूं, आई एम टेकिंग ड्रग्स सोशली, मैं ड्रग एडिक्ट नहीं हूं. यू आर अल्कोहलिस्ट? नो आई एम नॉट अल्कोहलिस्ट. एल्कोहल की प्रॉब्लम का मैं जब चाहूं तब छोड़ दूं, अभी तो मैं ले रहा हूं. सेम केसेस विद स्मोकर, सेम केसेस विद द पीपल हु आर इंश्योरिंग कि हाँ भाई जो लोग गंदगी फेंक रहे हैं, बोले या फिर कम्युनिटी की प्रॉब्लम है कि नहीं ये तो दूर हम लोग फेंक रहे हैं. तो एक ड्रग अब्यूजर को अगर आप ये कह, वो कह रहा है कि आई एम नॉट अ ड्रग अब्यूजर, एक एल्कोहलिस्ट इज सेइंग दैट आई एम नॉट एन एल्कोहलिस्ट, नो मैटर हाउ मच इंटरवेंशन यू आर डूइंग with that person within the community, your efforts are not going to be sustainable. आप जबरदस्ती भेज दीजिए rehabilitation center में, इंसान वापस आ जाएगा.
दोबारा लेने लगेगा, आप कूड़े की सफाई कर दीजिए वापस गंदगी फेंकने लगेगी। जैसे कि एक केसेस मैं आपको एग्जांपल शेयर करता हूँ, जैसे कि सर ने अभी बताया गया है वर्ड इन सांसद आदर्श ग्राम योजना ऑल्सो। अब उसी के प्रोसेस में हम लोग अदर देन दैट व्हेन वी वर ट्राइंग टू ऑब्जर्व द इश्यूज इन दैट सिटी, हमने ये ऑब्जर्व किया कि ओपन डिफिकेशन के बहुत केसेस मान लीजिए। अब ओपन डिफिकेशन के केसेस में खासकर जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स थे, लेबरर्स माइग्रेटेड फ्रॉम बिहार, फ्रॉम झारखंड एंड फ्रॉम अदर स्टेट्स टू द जम्मू सिटी। सो अब वो लोग झोपड़झुकी क्लस्टर्स का डेवलपमेंट होता है। देखिए डेवलपमेंट इंड्यूस प्रॉब्लम तो हमेशा रहेगी कि जब डेवलपमेंट होगा मास माइग्रेशन होगा, मास माइग्रेशन होगा तो जाहिर सी बात है कि देर विल बी अ प्रॉब्लम ऑफ सैनिटेशन, क्योंकि क्योंकि ये क्लास डिवाइड तो अपने आप आता ही है। तो अब ओपनडिफिकेशन हो रहा है क्योंकि देर इज अ मास माइग्रेशन। अब क्योंकि फैसिलिटीज नहीं है, झोपड़झुकी बन रही है, लोगों को बाकी लोगों को दे डोंट इवन केयर यूजुअली, है ना, कोई ओपनडिफिकेशन है उन लोगों के लिए, हमारे लिए थोड़ी ना। अब हाउ टू मेक देम रियलाइज कि नहीं, दिस इज ऑल्सो योर प्रॉब्लम। जब तक कि वो लोग जो हैव्स हैं आर नॉट अंडरस्टैंडिंग दैट यस दिस इज द प्रॉब्लम विच इज ऑल्सो रिलेटेड टू अस, मतलब आप सोचिए कि कितना उनको समझाने में वक्त लगा है कि आप ये सोच रहे हैं कि ये आपकी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपको क्या मतलब है, आप तो अपने घर में रह रहे हैं, लेकिन आप ये नहीं सोच रहे हैं कि वही लेबरर, वही इंसान, डोमेस्टिक वर्कर इज ऑल्सो कमिंग टू योर हाउसेस ब्रिंगिंग बैक्टीरिया, इफ देर इज नो प्रॉपर सैनिटेशन विल ऑल्सो इफेक्ट योर हेल्थ। हर चीज लिंक्ड है, है ना। ऐसे ही इवन इफ अ पर्सन हु हैज ऑल्सो रियलाइज दैट यस आई एम अ ड्रग एडिक्ट, अब उसके बाद आगे चलकर फिर इंटरवेंशन शुरू होते हैं। सो इंटरवेंशन इज लिस्ट द प्रॉब्लम एज द डेफिनेशन इज सेइंग, आप यू कैन रीड दैट ऑन द स्क्रीन, इज ऑर्डर्स और रैंक्स दीज नीड्स और ऑब्जेक्टिव्स। दिस इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग व्हेन इट कम्स टू ऑर्डरिंग और ऑफ नीड्स और रैंकिंग ऑफ नीड्स, मतलब कंपाइलेशन ऑफ लिस्ट ऑफ प्रॉब्लम एंड प्रायोरिटाइजेशन द नीड्स। मैं प्रायोरिटाइजेशन की बात इसीलिए कर रहा हूँ यहाँ पर क्योंकि व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट प्रायोरिटाइजेशन ऑफ नीड्स, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मानी जाती है, प्रायोरिटाइजेशन ऑफ नीड्स बाय द कम्युनिटी मेंबर्स। आई वांट टू एम्फेसाइज दैट बाय द कम्युनिटी मेंबर्स, एंड फॉर दिस आई वांट टू हैव वन एक्सरसाइज विद यू कि कितनी इंपॉर्टेंस होती है प्रायोरिटाइजेशन ऑफ नीड्स बाय कम्युनिटी मेंबर्स की। मैं आपको ये बोलता हूं कि इलिटरेसी एक प्रॉब्लम है, मान लीजिए यू कैन राइट दैट डाउन, इलिटरेसी इज वन प्रॉब्लम, सो आई एम गिविंग यू 5 मिनट एक्सरसाइज फॉर दैट। ट्रांसपोर्टेशन सेकंड प्रॉब्लम, सेकंड 2, 3, 4 करके चल रहा है ये, ठीक है। फर्स्ट इलिटरेसी, सेकंड ट्रांसपोर्टेशन, थर्ड इज ड्रग अब्यूज। आप लिख रहे हैं, I hope you are writing that down. Third is drug abuse. Fourth is drinking water. And fifth is you can list any problem like waste issues. अब ये पांच प्रॉब्लम देखिए मैंने चैट बॉक्स पे भी डाली है, इलिटरेसी, ट्रांसपोर्टेशन, ड्रग अब्यूज, ड्रिंकिंग वाटर और वेस्ट इश्यूज। ये पांच प्रॉब्लम अब आपके सामने एक गांव की या एक जगह की आई है जो कि लोगों ने खुद लिस्ट करी है आपको कि यस दिस इज द प्रॉब्लम विच वी आर फेसिंग। अब आपको इस प्रॉब्लम पे काम करना शुरू करना है तो किसी एक प्रॉब्लम से तो आप शुरू करेंगे, ऐसा नहीं है कि यू कैन वर्क इन मल्टीपल डायरेक्शंस एट द सेम टाइम, है ना। किसी एक प्रॉब्लम को आप पहले लेंगे, किसी एक प्रॉब्लम को आप बाद में। सो आई वॉन्ट यू टू प्रायोरिटाइज दीज नीड्स, दीज प्रॉब्लम। आप इसको 1, 2, 3, 4, 5 करके अपने हिसाब से ऊपर नीचे करके चैट बॉक्स में टाइप करिए और फिर मैं आपको इसके रिलेटेड एग्जाम्पल देता हूँ, एक रियल लाइफ एग्जाम्पल। इफ यू थिंक ट्रांसपोर्टेशन इज फर्स्ट, आप उसको पहले रखिए। इफ यू थिंक नहीं कि नहीं ड्रिंकिंग वाटर एक पहले है, आप उसको पहले रखिए। आप सोचते हैं कि इलिटरेसी फर्स्ट होनी चाहिए और वेस्ट इश्यूज लास्ट होना चाहिए, आप इस हिसाब से आप उसको 1, 2, 3, 4, 5 करके I request you to type that on the chat box.
चार पांच लोग भी कर लेंगे तो वी विल हैव दैट। आप तो आई एम वेटिंग, आप इसको करिए एक मिनट के लिए, देन वी विल डिस्कस। आपके हिसाब से किस प्रॉब्लम को पहले लेना चाहिए, किस प्रॉब्लम को बाद में लेना चाहिए? जैसे ज्ञानेंद्र साहब इज राइटिंग ड्रिंकिंग वाटर इज द फर्स्ट वन, देन वेस्ट इश्यूज, देन लिटरेसी इलिटरेसी, देन ड्रग अब्यूज एंड देन ट्रांसपोर्टेशन। ठीक है, अमित साहब बहुत टेक्निकल है, तो 1, 4, 5, 2, 3 डॉक्टर देवेंद्र इज राइट बिटवीन इलिटरेसी ड्रिंकिंग वाटर ड्रग अब्यूज ट्रांसपोर्टेशन। ठीक है, इलिटरेसी जहीरुद्दीन शेख साहब हैज रिटन, ड्रिंकिंग वाटर अनिर्बान साहब हैज रिटन, प्रज्ञा मिश्रा जी ने लिखा है ड्रिंकिंग वाटर वेस्ट इश्यूज, इलिटरेसी सिन्हा साहब, खुशबू मैम हैज रिटन 5 मींस वेस्ट फर्स्ट। ठीक है, थैंक यू। तो देखिए यूजुअली आप खुद ही चैट बॉक्स पे देखिए कि यूजुअल रैंकिंग जो नीड्स की हुई है उसके हिसाब से यूजुअली जो देखा गया है वो देखा गया है कि ड्रिंकिंग वाटर इज कंसिडर्ड एज फर्स्ट यूजुअली, आप अगर देखेंगे अपने चैट बॉक्स पे स्क्रॉल करके, और यूजुअली ट्रांसपोर्टेशन को लास्ट रखा गया है और ड्रग अब्यूज को लास्ट रखा गया। ऐसे ही किसी ने वेस्ट को लास्ट रखा है, किसी ने ड्रग अब्यूज को, किसी ने ट्रांसपोर्ट, मोर और लेस ड्रिंकिंग वाटर इज द फर्स्ट थिंग। ये दिस प्रायोरिटाइजेशन ऑफ नीड्स जो हमने किया है, बस अब इतना, थैंक यू वेरी मच ना, आई थिंक दिस इज मोर देन है ना, इसी पे हम लोग अपना डिस्कशन बना सकते हैं। देखिए आप लोगों ने खुद चैट बॉक्स पे देखा लोगों ने किस तरीके से रैंकिंग की है। अब ये रैंकिंग जो हमने की है, दिस रैंकिंग विच वी हैव डन इज बेस्ड ऑन आर ओन personal experiences and personal biases, and that is the whole problem. यही सबसे बड़ा issue आता है कि जब based on quantitative data, based on some data, when we formulate programs, when we formulate schemes, and when we try to implement those programs without understanding that how community will prioritize these needs. हमारे हिसाब से आज के टाइम में सबसे इंपॉर्टेंट चीज हम लोग खुद मान के चलते हैं ड्रिंकिंग वाटर, क्योंकि हम लोग कहीं और पानी नहीं पियेंगे। अगर कहीं बाहर हम लोग हैं, हमारे पास पानी नहीं है, तो व्हाट वी विल डू, वी विल सिंपली बाय वन वाटर बॉटल, दिस इज व्हाट वी विल डू, है ना। आज के टाइम में हम आपसे किसी से भी ये कहें कि आप बाहर हैं तो आप नल का पानी पी लीजिए या कोई और रेलवे स्टेशन का पानी पी लीजिए, आप खुद अवॉइड करना पसंद करें, ये रियलिटी है। और ट्रांसपोर्टेशन हमारे लिए इसलिए लीस्ट है क्योंकि वी हैव द बाइक्स, वी हैव द कार्स, वी आर यूजुअली इन सिटीज एंड दिस एंड टाउन्स वेयर ट्रांसपोर्टेशन इज नॉट अ प्रॉब्लम, क्योंकि हम लोग जिस सेक्शन ऑफ सोसाइटी में हैं जहां पर हमारे लिए हम लोग के अंदर इतनी क्षमता है कि हमारे पास बाइक या कार या फिर पब्लिक ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज हैं, तो ट्रांसपोर्टेशन इज यूजुअली लीस्ट ऑफ आवर कंसर्न। यही है, यही चीज देखी गई है ट्रांसपोर्टेशन में, प्रायोरिटाइजेशन ऑफ नीड में। यही चीज जब कम्युनिटी के लोगों से पूछी गई, व्हेन वी वर कंडक्टिंग पीआर, उन्होंने ये कहा कि फर्स्ट प्रोवाइड अस ट्रांसपोर्ट, देन वर्क फॉर ड्रग अब्यूज, देन वर्क फॉर अदर इश्यूज। क्यों? उनका ये मानना था कि हमारा गांव दूर है, अगर आपने हमको ट्रांसपोर्टेशन दी और पीपल विल गो फॉर वर्क, तो अनएम्प्लॉयमेंट दूर हो जाएगा, ड्रग अब्यूज की चीजें कम हो जाएंगी, लोग काम करना शुरू कर देंगे, वी विल आल्सो बी एबल टू सेंड आवर चिल्ड्रन टू फार ऑफ प्लेसेस। तो हमारे पास ट्रांसपोर्टेशन की बहुत ज्यादा दिक्कतें हैं, तो कीप दैट एज द प्रायोरिटी। अब बताइए कितना बड़ा फर्क आ गया, क्योंकि अब हमारा बायसनेस, हमारे पर्सनल एक्सपीरियंस और सामने वाले का, जिन लोगों की दिक्कतें थी उनकी प्रायोरिटाइजेशन ऑफ नीड्स में फर्क है ना? यही चीजें सबसे इंपॉर्टेंट होती हैं व्हेन यू आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि किस तरीके से काम करना है, किसको प्रायोरिटी देनी है और किस क्या, विच इज द मोस्ट क्रिटिकल नीड्स।
then you will be redefining the problems, you will be analyzing ki bhai is problems ki wajah kya hai. Okay, when we teach social problem, social problems ke bare mein hum ye batate hain ki social problem is like an onion, jiske andar bahut sari layers hain. आप ये दूर से आप बोल सकते हैं कि भाई अनएम्प्लॉयमेंट इज अ प्रॉब्लम, ठीक है. हम बोल सकते हैं इलिटरेसी इज अ प्रॉब्लम, ठीक है. लेकिन उसकी इनर लेयर्स क्या क्या है, व्हाई दिस इज अ प्रॉब्लम एज अ होल एंड एज अ पर्टिकुलर कम्युनिटी, दोनों में बड़ा फर्क होता है. एज ए होल तो देखिए हम लोग क्वांटिटेटिव डेटा में हम लोग ये बात कह रहे हैं कि यस ये एक इलिटरेसी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है. व्हाई वी आर नॉट एबल टू अचीव 100% ऑफ लिटरेसी, why we are not able to achieve 100% of women literacy, why women literacy is still low, why rural literacy is low as compared to urban literacy, kyun aaj bhi women ki kam hai, kyun we have a very gross enrollment ratio hai, aise transition rates hai, to ye GER aur transition rates jo hai net enrollment rate ratio hamare after elementary education kyun kam hai, higher education mein itne zyada kyun kam hai, ye sab quantitative data ki baat hai. Lekin there are certain other reasons for that apart from some general reasons, hai na. Wo reasons bahut hi culture specific aur area specific hote hain, and in order to solve that problem we need to have that qualitative understanding of that issue also. Kyunki jab tak humko wo ek onion layer ke bare mein puri information nahi hogi, why this is a problem, which other problems are connected to this problem, aap us problem ko solve nahi kar payenge. Jaise main aapko केस बताता हूं कि इंडिया में पोलियो ड्राइव चली, उन पोलियो ड्राइव में बहुत सारे इंपॉर्टेंट सोशल एंड बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन का भी यूज हुआ था, अलग अलग. इनफैक्ट उस वक्त एसबीसीसी का कॉन्सेप्ट एज सच नहीं था, तो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन का ज्यादा इस्तेमाल हुआ था और इंफॉर्मेशन एजुकेशन कम्युनिकेशन का, मीन्स आईईसी. मैं आपको बताऊंगा ये आगे स्लाइड्स में है इन सब चीजों में क्या क्या फर्क है, थोड़ी थोड़ी फॉर योर इंफॉर्मेशन. क्या बड़े बड़े बिलबोर्ड्स भी बने, टीवी पर भी आया, रेडियो पर भी आया, एज ए पार्ट ऑफ बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन हुआ. कुछ जगह ऐसी थी कि जहां पर सारे एफर्ट्स होने के बाद भी पोलियो के केसेस निकले. ऐसे ही अदर इम्यूनाइजेशन, जैसे आज के टाइम में बच्चों का इम्यूनाइजेशन, द क्वेश्चन इज वेदर द इम्यूनाइजेशन इज 100%. क्या कुछ आज भी ऐसे लोग हैं जो कि इम्यूनाइजेशन को इफेक्टिवली प्रैक्टिस नहीं करते हैं? तो ये चीज में अगर आप अपनी तरफ से क्या कर सकते हैं एज अ पर्सन, इफ आई एम आस्किंग यू, ये प्रॉब्लम है कि एक जगह पे लोग पोलियो की वैक्सीन नहीं ले रहे या इम्यूनाइजेशन नहीं करा रहे बच्चों का, आप क्या करेंगे? आप जाएंगे, देखिए बड़ा फर्क है ना. देखिए डॉक्टर्स की जब हम बात करते हैं या फिर गवर्नमेंट के इंटरवेंशन की हम बात करते हैं, सो एज अ मेडिकल कम्युनिटी व्हाट दे कैन डू इज दे कैन इंश्योर द अवेलेबिलिटी ऑफ डॉक्टर, है ना. आप इंफ्रास्ट्रक्चरल की बात करते हैं ना, हम लोग सबसे ज्यादा कि इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज आर नॉट अवेलेबल, दैट इज द रीजन व्हाई वी हैव लोअर लिटरेसी, दैट इज वन ऑफ द रीजन, आई एम नॉट सेइंग दैट इज द ओनली रीजन, है ना. ये चीज हम लोग मान के चलते हैं. तो हम लोग क्या कर सकते हैं, वी कैन इंश्योर अवेलेबिलिटी ऑफ डॉक्टर्स, वी कैन इंश्योर अवेलेबिलिटी ऑफ वैक्सीन्स, है ना, वी कैन इंश्योर अ डोर टू डोर मोबिलाइजेशन. इस ये और एक स्टेप मैंने आपको आगे बता दिया कि डोर टू डोर लोग जाएं, डोर टू डोर डॉक्टर जाएं, डॉक्टर जाकर या नर्स जाकर डोर टू डोर जो है बच्चों को पोलियो के ड्रॉप पिलाएं. आशा जा रही है, ANM जा रही है, वो सब ठीक है, दैट इज द लाइक अल्टीमेट, है ना, अल्टीमेट एंड ऑफ योर इंटरवेंशन. उसके बाद भी अगर ये केसेस आ रहे हैं कि लोग ये कह रहे हैं, मना कर दे रहे हैं लोग, बच्चा है नहीं, ड्रिंक गया भाई, हम नहीं पिलाएंगे. वो पोलियो के केसेस में तो बहुत जगह पर जो है वो भगा दिया जाता था, मगर ऐसे भी केसेस हुए हैं कि जहां पर मना कर दिया कि हम नहीं पिलाएंगे, है? ऐसे ही. तो ये जो एक चीज है कि इररिस्पेक्टिव ऑफ ऑल द फैसिलिटीज विच हैव बीन प्रोवाइडेड, इंक्लूडिंग डॉक्टर्स, इंक्लूडिंग अंडर NHM नेशनल हेल्थ मिशन, इंक्लूडिंग एवरीथिंग, फर्क कहां पर आ रहा है, क्यों लोगों ने वैक्सीन को मना किया, कुछ पर्टिकुलर कम्युनिटी के लोगों ने, मतलब एक पर्टिकुलर एरिया, ज्योग्राफिकल एरिया, जैसे कि एक एरिया में था ऐसा हुआ था, एक एरिया में ऐसा. सो
नाउ पीपल स्टार्टेड अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज द रियल प्रॉब्लम. जो मैंने आपसे कहा है ना कि जिसने बोला है कि यहाँ पर जिससे आप देख ही रहे हैं रीडिफाइनिंग द प्रॉब्लम, एनालाइज एंड रीडिफाइन द प्रॉब्लम फॉर बेटर क्लैरिटी, अंडरस्टैंड द रूट कॉज ऑफ द प्रॉब्लम. जब तक कि आप रूट कॉज नहीं समझेंगे प्रॉब्लम की, क्यों लोग कूड़ा वहां पर फेंक रहे हैं, क्यों इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन के अदर अदर एस्पेक्ट्स को क्यों नहीं किया जा रहा है, क्यों इलिटरेसी है, क्यों एजुकेशन की प्रॉब्लम है, हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे. जब कम्युनिटी में सोशल वर्कर्स गए, उन्होंने देखा कि देर आर रीजनल स्पेसिफिक इश्यूज भी अलग हैं. मैंने आपसे यही कहा ना, ओवरऑल तो हम देखते हैं हाल ही के प्रॉब्लम. अब इन अ पर्टिकुलर रीजन पीपल आर सेइंग कि वी विल नॉट गिव दी पोलियो वैक्सीन टू अवर चिल्ड्रन बिकॉज वी डू नॉट बिलीव इन दिस वैक्सीन एंड वी बिलीव दैट दिस वैक्सीन इज बिकॉज ऑफ अ सम इशू कि जहां पर जो है वो पॉपुलेशन कंट्रोल के लिए है, हम नहीं देंगे बच्चों को, या कुछ और मिस एसोसिएटेड है, है ना. जैसे कि इन ऑर्डर टू टेक केयर ऑफ द न्यू बॉर्न चाइल्ड, अब जो हम लोग बात करते हैं आईएमआर और एमएमआर की, है ना, कॉम्प्रिहेंसिव चाइल्ड सर्वाइवल प्रोग्राम जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था, अब उसमें नेशनल हेल्थ मिशन के अंडर में गाँव में, है ना, बच्चे का ध्यान रखने के लिए अब देर आर वेरियस हेल्दी प्रैक्टिसेस, जैसे कि कोलेस्ट्रॉल की इम्पोर्टेंस, मदर्स का फर्स्ट मिल्क, है ना, नहीं दे रहे लोग, उस वक्त की बात कर, नहीं दे रहे लोग. बच्चे के ईयर पियर्सिंग कर दी पैदा होते ही, नाभि में जो है तेल डाल दिया. मीन देर आर सर्टेन ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस विच आर एसोसिएटेड फॉर टेकिंग केयर ऑफ द न्यू बॉर्न चाइल्ड. पहले मैं आपको पोलियो की बताता हूँ, फिर मैं आपको ये वाला बताऊँ. तो जब लोगों ने समझा कि भाई ये प्रॉब्लम है, कि देयर आर मिथ्स विच आर एसोसिएटेड, अब आप इस मिथ्स को कैसे सॉल्व करेंगे. आप डोर टू डोर जाके मोबिलाइजेशन करके देख लिया, लोगों को समझा के देख लिया, लोगों को बिठा कर देख लिया, ग्रुप मीटिंग्स करके देख ली, योर इंटरवेंशन इज स्टिल फेलिंग. यहां पर क्या है कि फॉर्मुलेशन ऑफ अचीवेबल ऑब्जेक्टिव कंफर्म convert the redefined problem into specific achievable objectives, जिसको हम अलग अलग तरीके से तो, है ना, and then working out a plan of action. तो वही I am going back to that first. सबसे पहले क्या था, identification of needs by the community. Community ने समझा ही नहीं कि ये हमारी problem है. हम community तो ये मान के चल रही है कि भाई हमें तो नहीं देनी vaccine, हमें तो नहीं लेना इस पार्ट में. अब क्यों, क्योंकि हम ये हमारे लिए सही नहीं. अब कम्युनिटी जब ये मान के चल रही है, आप करोड़ों रुपए खर्च करती, आप यू कैन स्पेंड एनी अमाउंट ऑफ मनी, कम्युनिटी ने नीड नहीं समझी. अब कम्युनिटी नीड कब समझेगी, व्हेन यू विल अंडरस्टैंड द रूट कॉज ऑफ द प्रॉब्लम. फिर आप उसके हिसाब से उनको तैयार करेंगे कि नहीं भाई ये नीड है, ये प्रॉब्लम है, दिस इज व्हाट यू हैव टू रियलाइज कि आप जो कूड़ा फेंक रहे हैं उसकी बीमारियां आपके घर के अंदर डायरेक्टली इनडायरेक्टली आ रही हैं. अब उसमें क्या चीज निकल कर आती है कि अब इंटरवेंशंस डिजाइन, है ना, इन कंसल्टेशन विद द कम्युनिटी, जिसको हम बोलते हैं ना कि कम्युनिटी के साथ मिलकर काम करना है, दिस इज व्हाट वी कॉल इट एज पार्टिसिपेटरी डेवलपमेंट और पीपल्स पार्टिसिपेशन. क्योंकि इसको माना गया है कि अनलेस एंड अंटिल द पीपल और द स्टेक होल्डर, जो हम अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, स्टेक होल्डर्स आर नॉट इन्वॉल्व इन द प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट, योर इफेक्ट्स योर इम्पैक्ट और वॉट एवर इंटरवेंशंस विच यू हैव डन विल नॉट बी सस्टेनेबल. क्यों, क्योंकि इन द प्रोसेस ऑफ पार्टिसिपेटरी डेवलपमेंट हम लोग क्या इंश्योर करते हैं, हम लोग इंश्योर करते हैं डेवलपमेंट ऑफ कम्युनिटी लीडरशिप और एक्टर्स ऑफ डेवलपमेंट, है ना, हम लोग एजेंट्स ऑफ चेंज तैयार करते हैं जब हम लोगों को इन्वॉल्व करते हैं अपने साथ किसी भी डेवलपमेंट के प्रोसेस में, स्टार्टिंग फ्रॉम फर्स्ट दैट इज नीड आइडेंटिफिकेशन टू इंटरवेंशन. क्योंकि जब तक कि लोग साथ नहीं जुड़ेंगे, जो एक मेजर प्रॉब्लम है कि पीपल आर नॉट टुगेदर, व्हेन पीपल आर नॉट टुगेदर दोज स्टेक होल्डर जिनकी अपनी प्रॉब्लम है, तो कहीं ना कहीं देखिए इश्यूज तो आएंगे. इसीलिए
इसीलिए कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन में जब हम कह रहे हैं कि फॉर्मुलेट अचीवेबल ऑब्जेक्टिव, वर्कआउट अ प्लान ऑफ एक्शन, है ना, डेवलप एन एक्शन प्लान. अब एक्शन प्लान कैसे, जैसे पोलियो के केस में अब ये देखा गया कि भाई एक चीज थी कि ये प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम में रीजनल इशू ये है कि रीजनल इशू में देर आर सम कल्चरल मिथ्स, अब इसको कैसे सॉल्व करें. तब आपने फिर फर्दर और कम्युनिटी को समझने की कोशिश करी, थोड़ा और समझिए कम्युनिटी को, अभी खत्म नहीं हुआ है समझना, अब आपको और एक स्टेप आगे जाना है इन ऑर्डर टू डिजाइन इफेक्टिव इंटरवेंशन. थोड़ा सा आप आगे बढ़े, अब आपने देखा कि अगर हमको प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, हमने सब कुछ करके देख लिया, कुछ नहीं हो रहा, दैट अब कम्युनिटी कंसिस्ट ऑफ वेरियस सेक्ट्स और वेरियस सेक्शंस विद इन वन रिलीजन और विद इन लेट्स से वन एरिया, जिसमें कि इनफॉर्मल लीडरशिप एंड फॉर्मल लीडरशिप का भी बड़ा इंपॉर्टेंस होता है, जिसको हम बोलते हैं कम्युनिटी डायनेमिक्स. एक जो बिगर टर्म है वो है कम्युनिटी डायनेमिक्स. उस कम्युनिटी डायनेमिक्स में हमने ये देखा कि इस कम्युनिटी में अगर मान लीजिए हम ये बोले मुस्लिम कम्युनिटी में, हम जहाँ पर बहुत ही मान लीजिए एक ट्रेडिशनल कम्युनिटी हो जहाँ पर अलग अलग सेक्शन के लोग रह रहे हों, और एक सेक्शन अगर मान लीजिए ये कहता है कि यस वी शुड गो फॉर इम्यूनाइजेशन, अदर सेक्शन के लोग जो हैं वो अलग हो गए, वो कह रहे हैं अच्छा ये लोग सेक्शन प्रमोट कर रहे हैं, हम नहीं करेंगे प्रमोट, अगर इन्होंने किया तो हम नहीं करेंगे. मतलब मेजर आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं. सब लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे लेकर आना कितना बड़ा चैलेंज है, लेकिन जब सब एक साथ जुड़े, मतलब दोज रिलीजियस लीडर्स, मे बी फेथ लीडर, जिसको हम लोग बोलते हैं वर्किंग विथ फेथ बेस्ड इंस्टीट्यूशंस और फेथ बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस, एक मॉडल है वेस्टर्न में काफी इस्तेमाल हुआ, इंडिया में भी थ्रू SBCC फेथ बेस्ड एसोसिएशंस के साथ और ऑर्गेनाइजेशंस FBO मॉडल को अप्लाई किया गया, खासकर पोलियो से लेकर आज तक उसको अप्लाई करने की कोशिश की जाती है. उसके बहुत फायदे हैं अपने और बाकी अपने चैलेंजेस तो हर चीज में होते हैं. तो अब जब सभी रिलीजियस लीडर्स केम टुगेदर, अब उनको ब्रिंगिंग देम टुगेदर इनटू वन अम्ब्रेला इज अगेन अ चैलेंज, जहां पर रिलीजियस टेक्स्ट को ट्रांसलेट किया गया, उसमें बताया गया कि हाँ भाई क्या इंपॉर्टेंस है वैक्सीनेशन की, इम्यूनाइजेशन की, उसको इंटरप्रेट किया गया, उसमें और चीजें निकाली गई, उसको टेक्स्ट बुक के फॉर्म में निकाला गया, पैम्पलेट के फॉर्म में निकाला गया, मीटिंग्स की गई. व्हेन एवरी रिलीजियस लीडर इररेस्पेक्टिव ऑफ फेथ, इररेस्पेक्टिव ऑफ सेक्ट, विद इन अ रिलीजियस कम्युनिटी और विद इन अ कम्युनिटी केम टुगेदर एंड कॉल्ड फॉर एक्शन, है ना, जब खुद उन लोगों ने बोला तब लोगों ने वैक्सीन लेना शुरू कर. अब ये लोग कह रहे हैं तो गलत नहीं हो सकते. तो कितनी इंपॉर्टेंस है प्रॉब्लम को समझना, उसके बाद फिर इंटरवेंशन डिजाइन करना, उस इंटरवेंशन में जिसमें कि सस्टेनेबल हो, क्योंकि हमेशा सस्टेनेबिलिटी का मतलब ये है कि आपको अपनी सर्विसेज को क्विट करना पड़ेगा, देन कम्युनिटी शुड प्रोसीड. इसी पार्टिसिपेटरी डेवलपमेंट में हम क्या इंश्योर कर रहे हैं, जैसे मैंने आपको कहा डेवलपमेंट ऑफ कम्युनिटी लीडरशिप और एक्टर्स ऑफ चेंज, जितने भी लोग जो साथ जुड़े हैं हमारे साथ, ये क्या चीज है, ये सबके सब चेंज एजेंट्स बनते हैं आगे चल के कम्युनिटी में. यही है जो कम्युनिटी लीडरशिप हम लोग डेवलप करते हैं कि जब हम लोग चले जाएंगे वहां से तो अब इस कम्युनिटी खुद अपना ध्यान रखेगी और कम्युनिटी का ध्यान खुद कम्युनिटी के लोग कैसे रखेंगे, थ्रू द डेवलपमेंट ऑफ लीडरशिप विद इन द कम्युनिटी, लोगों के अंदर वो लीडरशिप को डेवलप करना. सो वर्कआउट द प्लान ऑफ एक्शन की जब हम बात कर रहे हैं, देन वर्कआउट द ऑल्टरनेटिव्स, यू हैव टू ऑल्सो अंडरस्टैंड वेरियस ऑल्टरनेटिव्स, एंड देन यू हैव टू आफ्टर इम्प्लीमेंटेशन हमको साथ साथ अलॉन्ग विद द कम्युनिटी वी हैव टू इवेल्युएट द प्लान ऑफ एक्शन, है ना. सो हम लोग ने जो भी इंटरवेंशन हमने डिजाइन किए हैं कि हम ये मान के चल रहे हैं कि भाई वैक्सीनेशन ठीक से हो रहा है कि नहीं, इलिटरेसी का सही है कि नहीं, एनवायरमेंटल में अब कूड़ा तो नहीं फेंक रहा, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन को लेकर डिफॉरेस्टेशन के इश्यूज तो नहीं आ रहे हैं, मतलब जो हम लोग ये सारे के सारे इश्यूज को, जब मैं आपको एक ब्रॉडर पिक्चर बता रहा हूँ, तो हम लोग जब इंप्लीमेंट करते हैं इंटरवेंशन डिजाइन करते हैं, तो इंटरवेंशन में हम लोग जो सस्टेनेबिलिटी की मैं बात कर रहा हूँ, मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल और समझाता हूँ इस चीज में या बताने की कोशिश करता हूँ. नॉन फॉर्मल एजुकेशन के बारे में सबने सुना हो, NFE, जी सुना ही होगा, कुछ लोगों ने शायद पढ़ाया भी होगा NFE क्लासेस में, सुना है, पढ़ाया है? अच्छा, सुना है जी.
सुना है। एनएफई नॉन फॉर्मल एजुकेशन इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है ना, बट काफी अच्छी चीज है एनएफई, खासकर दोस चिल्ड्रन हु कैन नॉट गो टू अ फॉर्मल रेगुलर स्कूलिंग है ना, जैसे कि कैंटीन में कहीं पर कुछ कुछ इंस्टीट्यूट्स ने अपना एक इनिशिएटिव लिया है, गांव में जाकर हम लोग नॉन फॉर्मल एजुकेशन की क्लासेस करते हैं, कुछ लोग वहां पर इनिशिएट करते हैं एज़ अ पार्ट ऑफ कम्युनिटी डेवलपमेंट, जो आउटरीच में है ना, बच्चे हमारे जाएंगे इंस्टीट्यूशन के यूनिवर्सिटीज के, दे आर टीचिंग चिल्ड्रन। अब नॉन फॉर्मल एजुकेशन में जहां रेगुलर स्कूलिंग तो है नहीं, नॉन फॉर्मल एजुकेशन है, आपने अपना इनिशिएटिव लिया है ना। अब नॉन फॉर्मल एजुकेशन के साथ जो एक सबसे बड़ा इशू ये आता है, जो मैं मान के चलता हूं है ना, कि नॉन फॉर्मल एजुकेशन में सब बच्चों को पढ़ाया, सब कुछ है ठीक, व्हाट इज द सस्टेनेबल इंपैक्ट, माय क्वेश्चन इज दैट सस्टेनेबल इंपैक्ट क्या है, सस्टेनेबल इंपैक्ट सस्टेनेबिलिटी कैसे इंश्योर होगी, अनलेस एंड अंटिल यू आर नॉट लिंकिंग दोज चिल्ड्रन टू द फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम। आप उसको 5 साल पढ़ा दीजिए घर में रह के नौ या एनएफई की क्लासेस में, उसके पास बच्चे के पास मार्कशीट नहीं, बच्चा किसी फॉर्मल स्कूलिंग में नहीं, तो 5 साल आपने उसको एनएफई में पढ़ा लिया, अपने बच्चों को भेज के बाकी लोगों को भेज के आगे कैसे बढ़े, कैसे एडमिशन होगा आगे जब इस बच्चे के पास मार्कशीट ही नहीं है। तो यही है कि अब आपने उसको लिंक करना, डेवलपमेंट ऑफ कैपेसिटी टू अ लेवल जहां पर आपने एनएफई के साथ क्विक डेवलपमेंट ऑफ कैपेसिटी किया, देन लिंकिंग द पीपल विद द नीडेड रिसोर्सेस, द फॉर्मल रिसोर्सेस विच आर अवेलेबल, डेवलपमेंट किया उसके बाद लिंक कर दिया फॉर्मल रिसोर्सेस के साथ है ना। यही चीज है जिस कम्युनिटी लीडरशिप की मैं आपको एग्जाम्पल जैसे कि देता हूँ, मान लीजिए कि एक गाँव में किसी को हियरिंग एड्स की जरूरत है, अब हियरिंग एड्स की जरूरत है या फिर व्हील चेयर की जरूरत है या गांव में किसी और चीज की जरूरत है, वृद्धा पेंशन स्कीम के लिए अप्लाई करना है, अब आप एज ए सोशल वर्कर या एज ए पर्सन आप क्या करेंगे, एज ए पर्सन आप यू विल बी हेल्पिंग दैट पर्सन है ना, यू माइट बी टेकिंग दैट पर्सन टू लेट्स से आपने उसको फॉर्म भरवा दिया, आपने उसके आधार कार्ड से लेकर सारी की सारी नेसेसरी इंफॉर्मेशन आपने उसकी भरवा दी और आपने उसकी पूरी मदद करी, ये चीज आप कर सकते हैं है ना। यही चीज को मैं बोलता हूं कि अ फाइन डिफरेंस बिटवीन चैरिटी एंड सोशल वर्क, एक फाइन डिफरेंस क्या है चैरिटी या वेलफेयर या सोशल वर्क में, यही चीज जैसे कि एनवायरमेंटल की हम बात करते हैं, हमने गए हमने पूरा साफ कर दिया है ना, कि चैरिटी इम्पॉर्टेंट है, मैं चैरिटी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, चैरिटी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, चैरिटी में लोगों की बहुत मदद मिलती है, वेलफेयर नीड्स की खासकर हम बात करते हैं वो चैरिटी से इंश्योर होती है। देखिए एम्पावरमेंट कैपेसिटी डेवलपमेंट दीज आर सोशल चेंज, ये सभी कॉन्सेप्ट हैं, चीजें हैं जिसमें वक्त लगता है ना, एम्पावरमेंट एक दिन में नहीं आता, कैपेसिटी डेवलपमेंट एक दिन में नहीं, तो इम्पॉर्टेंट चैरिटी भी है, लेकिन यूजुअली चैरिटी किस चीज के लिए, यूजुअली चैरिटी इज फॉर द पीपल और फॉर अस, हम लोग किसी को अगर छोटा सा काम, बड़ी चैरिटी की बात नहीं कर रहा, बड़ी चैरिटी इज नॉट चैरिटी, बड़ी चैरिटी इज फिलेंथ्रोफी, वो एक अलग कॉन्सेप्ट है फिलेंथ्रोफी है ना, हम लोग किसी को 5 रुपए 10 रुपए देके पूरे दिन हकीकत चीज है यही सोचते हैं कि आज हमारे साथ अच्छा रहेगा बिकॉज वी हैव डोनेटेड समथिंग टू है ना, मतलब चैरिटी इज यूजुअली फॉर अस फॉर आवर ओन सेटिस्फेक्शन, कुछ कुछ चीजों में, मैं हमेशा नहीं कह रहा लेकिन कुछ चीजों में ऐसा ही है ना, कि जब आप सुबह ही सुबह किसी को अगर आपने 10 रुपए दे दिए तो आप पूरे दिन आप खुश महसूस करेंगे कि वी हैव डन समथिंग गुड, आज कोई बला आने वाली हमारे ऊपर है ना, बला टलेंगी सारी। हाउ डू यू इंश्योर दैट पर्सन हु इज यूजिंग दैट मनी फॉर ड्रग्स और फूड, आप क्या इंश्योरिटी है और क्या इंश्योरिटी है कि आपके पैसे से आप उसकी जिंदगी बदल गई, सस्टेनेबिलिटी आ गई, एम्पावरमेंट हो गया, या फिर नेक्स्ट टाइम कभी उसको खाना मिलेगा या उसके नेक्स्ट टाइम कभी उसको खाना मिलेगा, तो ये चेन ऑफ चैरिटी ये तो चलती रहेगी, एक इंसान विल नॉट स्टार्ट वर्किंग अनलेस एंड अंटिल, देखिए इमीडिएट वेलफेयर नीड्स अपने आप में बहुत जरूरी है, गवर्नमेंट के बहुत प्रोग्राम्स होते हैं, वेलफेयर प्रोग्राम्स एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम्स, वेलफेयर प्रोग्राम्स आर फॉर इमीडिएट नीड्स है ना, दोस टारगेटेड वेलफेयर प्रोग्राम्स, लेकिन वो वेलफेयर प्रोग्राम्स पे कब तक रहेगा इंसान, कहीं ना कहीं तो एम्पावरमेंट सेल्फ सफिशियंसी आनी पड़ेगी, वही सेल्फ
सस्टेनेबल डेवलपमेंट लेकर आया था जी, तो अब ये रियलाइज नहीं कर पाना कि भाई वो इंसान ड्रग्स के लिए भी पैसा यूज करते हैं, ऐसा नहीं है। बहुत बार लोगों ने मुझसे भी कहा है, मैं भी देता हूँ। बहुत लोगों ने कहा मुझसे, एक बार आइसक्रीम वाले ने कहा कि सर आपने पैसा क्यों दिया, आप आइसक्रीम दे देते, ये लोग नशा करेंगे। मैंने कहा तुम पहले बताते। अब ये इश्यूज हैं, है ना। तो मतलब हमारे एफर्ट से, हम लोग एफर्ट दे रहे हैं, पैसे दे रहे हैं हम लोग, लेकिन इम्पैक्ट नहीं आ रहा। उससे और स्टेप आगे लोग टाइम भी दे रहे हैं हम और आप, तब भी इम्पैक्ट नहीं आ रहा। तो वही एग्जाम्पल है जो कि मैंने आपको बताया, अंडरस्टैंडिंग द कम्युनिटी नीड्स बहुत जरूरी है। वही मैं आपको दूसरा एग्जाम्पल जो बताना चाह रहा था रिगार्डिंग ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस। अब एक प्रोजेक्ट था अलीगढ़ में जिसमें ये पाया गया कि टाइम पर कि अलीगढ़ का IMR और MMR इन्फेक्ट मोर्टेलिटी रेट वॉज मच हायर एज कम्पेयर टू रेस्ट ऑफ UP। एक टाइम पर ऐसा था, तो क्या इशू, आप क्या कर सकते हैं। मैं वैसे कोई कहा वो, दिस इज वॉट आई एम ऑल्सो रिपीटिंग अगेन, वॉट यू कैन डू, यू कैन इंश्योर द अवेलेबिलिटी ऑफ इफेक्टिव सब सेंटर्स। आपने सब सेंटर वहां पे एस्टेब्लिश किए, यू कैन इंश्योर द अवेलेबिलिटी ऑफ आशा, यू कैन इंश्योर द अवेलेबिलिटी ऑफ ANM, है ना। आप लोग मेडिसिन प्रोवाइड कर सकते हैं, आप लोग इंसेंटिव प्रोवाइड कर सकते हैं, आप लोग हर चीज प्रोवाइड कर सकते हैं, येट पीपल आर नॉट गोइंग फॉर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी। मान लीजिए किसी कम्युनिटी में आपने सब कुछ प्रोवाइड कर दिया, यू ऑल्सो प्रोवाइडेड ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी। जो मैं कहता हूँ, जो मैंने आपको एक एग्जाम्पल भी आपको दिया है, टॉयलेट्स की जो हम बात करते हैं, जैसे कि मैं आपको ये वाला एग्जाम्पल यहीं पर ही बता देता हूँ अभी, देन वी विल गो बैक फॉर बेसिक कॉन्सेप्ट्स। जैसे कि टॉयलेट की बात है, टॉयलेट है। अब टॉयलेट में क्या हुआ, टॉयलेट कंस्ट्रक्शन है अंदर, स्वच्छ भारत अभियान, टॉयलेट कंस्ट्रक्शन के बारे में आपने सुना होगा। टॉयलेट बने गाँव गाँव, पहली बात लोगों को तैयार करना टॉयलेट के लिए, अब बन गए टॉयलेट एज ए पार्ट ऑफ प्रोग्राम, प्रधान के लिए जरूरी था बनाना, बनवा दिया। सिर्फ प्रोवाइडिंग फैसिलिटीज इफ इट इज एनफ, अगर यही काफी है, फिर हर इंसान जो है टॉयलेट यूज कर रहा होता जैसे ही बन गए, है ना। टॉयलेट बन गए, ओपन डिफिकेशन तब भी चल रहा था। आप आज के टाइम में बहुत सारी जगह चीजें और ओपन डिफिकेशन फ्री है बहुत सारी जगह, क्योंकि थ्रू इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन ऑफ सोशल एंड बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन। लेकिन यूजुअल टर्म्स पे तो यही हुआ ना, सेम वे आपने इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज उस टाइम पर कम थी, क्यों, क्योंकि यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द रूट कॉज, पहली चीज। दूसरी चीज, यू डिड नॉट इन्वॉल्व पीपल इन दैट पार्टिसिपेटरी प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट। अंडरस्टैंडिंग द रूट कॉज में कल्चरल अंडरस्टैंडिंग एंड अदर इंफ्रास्ट्रक्चरल अंडरस्टैंडिंग दोनों चीजें बिल्कुल बराबर का महत्व रखते हैं। जैसे कि अब ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस फॉर टेकिंग केयर ऑफ न्यू बॉर्न की जो मैं बात कर रहा हूं, हम लोगों ने देखा कि भाई एक कम्युनिटी के लोग कोलेस्ट्रॉम को जो है वो फेंक रहे थे, और एक कम्युनिटी के लोग उसको जो है वो गॉड को डिवोट कर रहे थे। दोनों कम्युनिटी का रीजन, एक का रिलीजियस रीजन, एक का ये मानना है कि भाई ये तो खराब है, कल्चरल रीजन दोनों में है। अब ये एक चीज होती है सोबर और मैटरनल हाइजीन की। मैं आपको एग्जांपल शेयर कर रहा हूँ कि जैसे यहाँ पर या कुछ जगह पर ट्रेडिशनल प्रैक्टिस है, जैसे ही बच्चा पैदा हुआ है ना, जब अगर घर में डिलीवरी हो रही है तो उस माँ को जो है वो 2 हफ्ते तक कमरे से बाहर नहीं निकलना है। 2 हफ्ते के बाद फिर नहाना होगा, 2 हफ्ते के बाद फिर सेलिब्रेशन होगा। दैट इज अ पार्ट ऑफ अ कल्चर। यू कैन अंडरस्टैंड एंड इमेजिन कि भाई मैटरनल हाइजीन की हम बात कर रहे हैं। इस चीज को जो जमानों से चली आ रही है एक परंपरा ट्रेडिशन, तो आप क्या एक दिन में ब्रेक कर देंगे, खासकर जब इनफॉर्मल और फॉर्मल पावर डायनेमिक्स के लोग ये कह रहे हैं, फैमिली के मेंबर एल्डर्स के, ये तो हाँ हमारे तो 10 बच्चे पैदा हो गए, हमारी तो जो है माँ के भी जो है वो 5 थे और हमारे तो उनके वो है, तो जनरेशन से क्या हम लोग सब गलत कर रहे हैं जो आप नया लेकर आ रहे हैं, हम क्यों माने आपकी बात। मतलब आप किसी को ब्रेक कर रहे हैं ना, आप उसके ट्रेडिशंस को चेंज करने की बात कर रहे हैं, आप उन आदतों को चेंज करने की बात कर रहे हैं जो शायद हार्मफुल हैं या बहुत हार्मफुल हैं, जिनको चेंज करना होगा। आप किसी को
ये कह उसको अंदर आप कम्युनिटी कॉन्शियसनेस डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई ये कूड़ा जो आप फेंक रहे हैं ये आपकी भी प्रॉब्लम है, सिर्फ समाज की प्रॉब्लम नहीं है, आपकी अपनी पर्सनल प्रॉब्लम भी है। इट इज नॉट ओनली कि आपको फर्क नहीं पड़ता कि हमें फर्क नहीं पड़ता, है ना, वो चीज जितनी भी है। हाँ जी, स्लाइड इज नॉट मूविंग क्योंकि मैं स्लाइड चेंज भी नहीं करी है। तो ये जो प्रॉब्लम है, ये सारी की सारी प्रॉब्लम कहीं ना कहीं जो है वो हमें सोल्व चेंज करने की जरूरत है। तो इसका जो इफेक्टिव वे है, इफेक्टिव वे इसका आता है सोशल एंड बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन, इसके बारे में आपने देखा। तो सोशल एंड बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन क्या है? इट इज अ इवॉल्व फॉर्म ऑफ बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन दैट फोकसेस नॉट ऑन इंडिविजुअल बिहेवियर चेंज बट ऑल्सो क्रिएटिंग इनेबलिंग एनवायरमेंट फॉर चेंज एट द सोशल स्ट्रक्चरल एंड पॉलिसी लेवल्स, चेंज करने की। तो सबसे पहले क्या आया? सबसे पहले आया जैसे कि इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, आपकी नॉलेज के लिए ताकि आपको अंदाजा रहे। ये इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में पहला एक चीज होती है, क्या करते हैं हम लोग, डायरेक्ट फेस टू फेस एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन बिटवीन इंडिविजुअल एंड द ग्रुप्स, है ना, लोगों को साथ बिठाया, ग्रुप मीटिंग्स करी, लोगों को समझाया कि भाई प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम की सोल्यूशन दीजिए, हेल्थ केयर, एजुकेशन में, कम्युनिटी एंगेजमेंट में हम लोग बिहेवियर को चेंज करने की कोशिश करते हैं थ्रू इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन एज अ पार्ट ऑफ लार्जर एसपीसीसी। नाउ दिस स्लाइड इज मूविंग आई थिंक। तो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में एक बहुत सिंपल सी चीज होती है ना, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के बाद आया इंफॉर्मेशन एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन आईईसी। सब नाम आपने सुने होंगे कुछ लोगों ने, आईईसी मटेरियल कहाँ है, आईईसी मटेरियल की बड़ी जरूरत है, काफी उन्नत भारत स्वच्छ भारत में ये सब चीजें काफी यूज होती है, आईईसी मटेरियल, है ना। जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं किस तरीके से, थ्रू लार्जर फ्रेमवर्क, है ना, जैसे कि हमने पैम्फलेट, रेडियो, टीवी, पोस्टर, ताकि लोग जगह जगह पे आपने देखे हैं कि भाई फैमिली से रिलेटेड है इन्फॉर्मेशन लग रही है, कि दो ही बच्चों से रिलेटेड लग रही है इन्फॉर्मेशन, के वैक्सीन से रिलेटेड लग रही है इन्फॉर्मेशन। तो जगह जगह आप सब सेंटर्स में विजिट करेंगे, गांव में विजिट करेंगे, जगहों में तो दीवारों पे पोस्टर बने हुए हैं। ये सब के सब क्या है, ये सब के सब एक इंसान को जो बार बार देखता है तो ये माना गया कि उस इंसान का बिहेवियर मॉडिफाई है। तो इससे इन्वायरमेंट से रिलेटेड के भाई पेड़ बचाओ, सबसे जगह जगह आप देखते हैं, तो आप जब बार बार किसी चीज को देखते हैं तो ये माना जाता है कि इट विल इवेंचुअली चेंज योर परसेप्शन, चेंज योर बिहेवियर ऑन अ पर्टिकुलर इशू। और आप उस चीज को जब देखेंगे कि भाई बार बार ये लगाया जा रहा है, जगह जगह है, तो इसका मतलब कि लोग भी अवेयर हो रहे हैं, तो आप भी अवेयर होइए। फिर आया उसके बाद बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन। तो बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन ने फिर इनको अपने अंडर अम्ब्रेला में ले लिया कि भाई बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन, और एसबीसीसी ने भी कि will include interpersonal communication also and IEC material also. ये दोनों के दोनों एक important tools बनते हैं behavior change communication के, जिसने ये बोला कि भाई we have to target various communication strategies which are aimed at influencing specific behavior change. कि हमको किसी का behavior change करना है तो हमको targeted interventions बनाने पड़ेंगे। वो targeted interventions कैसे होंगे? Targeted interventions वही वैसे ही होंगे जैसे मैंने आपको शुरू में बताया, थ्रू अंडरस्टैंडिंग ऑफ कम्युनिटी, थ्रू अंडरस्टैंडिंग ऑफ कम्युनिटी डायनेमिक्स, उनका कल्चर, इन सब को समझने के बाद हम जो इंटरवेंशंस बनाएंगे उस इंटरवेंशंस को इंश्योर करेंगे हम फॉर थ्रू इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्ट्रेटेजी, ताकि इंसान का बिहेवियर चेंज हो सके, है ना। जैसे मूविंग इंडिविजुअल फ्रॉम अवेयरनेस टू एक्शन, अवेयरनेस, देखिए अवेयरनेस और एक्शन में बहुत फर्क होता है, बहुत बड़ा फर्क है। अवेयर किसी को करना आसान है, लेकिन उस अवेयरनेस को एक्शन में कन्वर्ट करना उतना ही मुश्किल है, है ना। मीन्स बाय रीइंफोर्सिंग द पॉजिटिव बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल, आप 100 लोगों को बिठाकर, आप 200 लोगों को बिठाकर, 500 लोगों को बिठाकर आप बहुत अच्छे से आप समझाइए इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन की क्या इम्पोर्टेंस है, उसकी महत्वता समझाइए, उस इंसान को सभी लोगों को आप अलग अलग इश्यूज के बारे में बताइए, और बहुत अच्छे से बताइए भी, फिर दोबारा बताइए और रीइंफोर्स करिए। लेकिन आप जब उन्हीं लोगों में आप ये बोलेंगे कि भाई नेक्स्ट डे आपको आके वो आना है, आपकी अटेंडेंस कम हो जाएगी,
तो अवेयरनेस हो गई, हाँ लोगों से आप अगर पोस्ट असेसमेंट करेंगे आप, तो आप जानेंगे कि नहीं भाई अवेयरनेस पूरी है, अवेयरनेस में कोई कमी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है ना। लेकिन क्यों एक्शन पे मूव नहीं हुआ, यही एक इंपॉर्टेंट पर्पस है बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन का, जिसमें कि आईसी टूल्स, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन जो कि टेलर्ड है स्पेसिफिक ग्रुप से रिलेटेड, जिसमें कि उनके मिथ्स को भी एड्रेस किया जा रहा है ना, फॉर फैमिली प्लानिंग को जैसे कि काफी यूज हुआ, हेल्थ इंटरवेंशन में यूज हुआ, सस्टेनेबल फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट के फैमिली प्लानिंग में भाई वो कह रहे हैं कि हमारे ट्रेडिशन का ये पार्ट नहीं है, हम ये नहीं कर सकते, या मेल नहीं मान रहा या फीमेल नहीं मान रहे या फिर एल्डर्स नहीं मान रहे, क्यों क्या वजह है, सैनिटेशन क्यों बेहतर नहीं है, सैनिटेशन विच ऑल्सो इंक्लूड मैन अदर एस्पेक्ट्स ऑल्सो है ना, बेसिक हाइजीन, मेंस्ट्रुअल हाइजीन से रिलेटेड कोई बात करने को तैयार नहीं है, क्यों आज भी देर आर पीपल हु आर नॉट यूजिंग पैड्स, वो सैनिटेशन की एक प्रॉब्लम है, क्यों लोग बात नहीं कर रहे, तो वो स्पेसिफिक किसी को समझाना और फिर उसमें एक्शन में कन्वर्ट करना इज वन मेजर इशू। उसी से रिलेटेड फिर सोशल एंड बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन का एक जो आज करंट है जिसको हम बोलते हैं SBCC, इसमें सिर्फ ऑलमोस्ट BCC बस एक बहुत बड़ा मेजर चेंज है, सोशल जैसी इस नाम के आगे लग गया, उसमें बोला गया कि इट इज नॉट ओनली रिलेटेड टू इंडिविजुअल बिहेवियर मॉडिफिकेशन एंड चेंज, रादर इट यूजेस वेरियस कम्युनिकेशन स्ट्रेटजीज दैट आर बेस्ड ऑन बिहेवियर साइंस पॉजिटिवली विच इंफ्लुएंस नॉलेज एटीट्यूड एंड सोशल नॉर्म्स, है ना, किसी की जानकारी, किसी का एटीट्यूड और सोशल नॉर्म्स को इन्फ्लुएंस करना, किस लेवल पर, सिर्फ इंडिविजुअल लेवल पर नहीं, इंडिविजुअल, इंस्टीट्यूशन एंड कम्युनिटीज, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसमें लेकर आई। देखिए मैं आपको इसको ऐसे समझाता हूँ, अगर आप फ्रेमवर्क की स्पेलिंग गलत लिखी है आप इसको माइंड ना करें, सॉरी। अब देखिए इसमें किस तरीके से सोशल एंड बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन लार्जर फ्रेमवर्क में काम कर रहा है, जहां पर हम ये कह रहे हैं कि सिर्फ चेंजिंग द इंडिविजुअल इज नॉट एनफ। फिर आता है इंटरपर्सनल, इंटरपर्सनल में क्या आता है, इंटरपर्सनल इंक्लूड्स एक इंसान इज अ पार्ट ऑफ वेरियस ग्रुप्स, देन कम्युनिटी, देन ऑर्गेनाइजेशन एंड देन द लार्जर पॉलिसी फ्रेमवर्क। सो SBCC इंश्योर्स ईच एंड एवरीथिंग। इसको एक एग्जांपल जो मैंने आपको ड्रग अब्यूज वाला दिया उसी से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। एक इंसान ने ये रियलाइज कर लिया कि आई एम अ ड्रग एडिक्ट, उसने रियलाइज कर लिया, आपने सोचा मेजर वर्क इज डन, जैसे मैंने शुरू से कहा कि हाँ दी मेजर वर्क तो यही है कि एक इंसान रियलाइज कर ले कि हाँ ये प्रॉब्लम है, लेकिन वो रिहैबिलिटेशन सेंटर गया, थेरेपीज ली, एकदम आद कर लिया उसने कि नो आई एम नॉट टेकिंग ड्रग्स एनी, लेकिन एक और स्टेप था जो कि हम लोग मिस कर गए इस पूरे प्रोसेस में, मतलब नॉट इन दिस प्रेजेंटेशन बट ओवरऑल जो कि मैं आपको बता रहा हूं। वो स्टेप क्या रहा, वो स्टेप ये रहा कि हमने पर्सन को तो समझ लिया, हमने पर्सन के एनवायरमेंट को नहीं समझा। एवरी इंडिविजुअल इज सराउंडेड बाय वेरियस एनवायरमेंट विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम एक इंसान हैं और हम अपने हमारे पूरा एक एनवायरमेंट है हमारा अपना, वी आर इंपैक्टेड बाय द एनवायरमेंट एंड एनवायरमेंट इज आल्सो इंपैक्टेड बाय अस। जैसे कि एक इंसान का इज अ पार्ट ऑफ वेरियस ग्रुप्स, प्राइमरी ग्रुप, सेकेंडरी ग्रुप के हम लोग पार्ट्स होते हैं, हम लोग वी आर पार्ट ऑफ फैमिली एज अ ग्रुप, वी आर अ पार्ट ऑफ फ्रेंड सर्कल एज अ ग्रुप, वी आर अ पार्ट ऑफ कोलीग्स एज अ सेकेंडरी ग्रुप, है ना, हम लोग वर्किंग ग्रुप के पार्ट हैं, हम लोग एजुकेशनल ग्रुप के पार्ट हैं। फैमिली में कोई प्रॉब्लम आती है, क्यों वर्क एफिशिएंसी काम में कम होती है, क्यों उस ग्रुप में इंट्रैक्शन में कमी आती है, यही बात बोली जाती है कि जैसे इश्यूज ऑफ बुलिंग जो अमेरिका और बाकी जगह पे काफी ज्यादा डिस्कशन में आता है कि बुलिंग के इशू के बच्चा जो है वो अगर बुलिंग का शिकार है, बुलिंग का मतलब जहां पर उसको बार बार परेशान कर रहे हैं कुछ बच्चे या कुछ और स्कूल में बुलिंग का शिकार है, उसकी स्टडी इंपैक्ट कर रही है, स्पोर्ट्स इंपैक्ट कर रहा है, फैमिली से इंटरेक्शन कर रहा है प्रॉब्लम, तो इसका मतलब यह है कि हमारे सिर्फ हम ही नहीं बल्कि हमको पूरा लार्जर फ्रेमवर्क समझना होगा
एसबीसीसी इंश्योर्स दैट फ्रेमवर्क, हर जगह पर इंटरवेंशंस हो कि आपने सिर्फ अब ड्रग अब्यूज में, जो मैं आपको वापस आके बता रहा हूं, इंसान ने अर्थ कर लिया कि अब मैं ड्रग नहीं लूंगा, आपने उस पर इन्वायरमेंट को नहीं समझा, व्हाट वाज द रियल रीजन, वो गया वापस फ्रेंड से फिर इन्फ्लुएंस हो गया, पीयर ग्रुप इशू था, पीयर ग्रुप के इन्फ्लुएंस से ले रहा था, उसने छोड़ दिया लेकिन वापस पीयर ग्रुप में इन्फ्लुएंस में आ गया, उस समाज में ज्यादा, उस पर्टिकुलर कम्युनिटी में, उस प्लेस में, उस जगह पर ज्यादा ड्रग अब्यूज है इसलिए इन्फ्लुएंस्ड है ना। करेक्शनल एडमिनिस्ट्रेशन की हम बात करें, करेक्शनल एडमिनिस्ट्रेशन में व्हेन वी आर सेंडिंग समबडी, समबडी हैज कमिटेड सम क्राइम, हम उसको जेल्स में भेजा, तो जेल्स का मकसद सिर्फ ये तो नहीं है कि सजा देना, सजा देना इज वन थिंग, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, नॉट सेइंग कि वो तो है ही जरूरी कि भाई सजा दिया, कुछ ने गलत किया कि वो इंसान गया जेल के अंदर, लेकिन सिर्फ जेल्स नहीं कहते हैं हम, उसको कहते हैं करेक्शनल एडमिनिस्ट्रेशन और करेक्शनल सर्विसेज। अब करेक्शनल क्योंकि देर आर अपॉइंटमेंट ऑफ सोशल वर्कर्स ऑल्सो इन जेल्स, तो वॉट वी डू एज सोशल वर्कर हियर इज, जो एक और इक्वली इंपॉर्टेंट मकसद है करेक्शनल सर्विसेज या जेल्स का, वो है बिहेवियर मॉडिफिकेशन, जिसमें कि एसबीसीसी काफी काम आता, बिहेवियर मॉडिफिकेशन। आपने किसी को 4 साल के लिए अंदर भेज दिया तो उसका क्या मकसद है आपका, वेरी सिंपल मकसद, बहुत सिंपल मकसद यही है कि जब वो इंसान वापस आए तो एक अच्छा सिटीजन बने, ये तो नहीं है कि वापस आके वॉर क्राइम करे, एक इंसान को वापस तो आना है ना। अब उस वापस आने में इंडिविजुअल लेवल पर आपने काम किया थ्रू वेरियस इंटरवेंशन, आपने समझाया, बिठाया, थेरेपीज करी, काउंसलिंग सेशंस करे, उस इंसान एक अच्छा इंसान बन गया। जब कम्युनिटी लेवल पर आप आए, कम्युनिटी लेवल पर आपने ये देखा कि अब वापस वो आया, कम्युनिटी इज कॉलिंग दैट पर्सन इज क्रिमिनल, इज नॉट एबल टू एक्सेप्ट दैट पर्सन, एक्सेप्टेंस नहीं मिला, एक एस्पेक्ट ये भी हो सकता है, एस्पेक्ट ये भी हो सकता है, कम्युनिटी में क्राइम ज्यादा है, एक्सेप्टेंस नहीं मिला तो वो इंसान क्या ढूंढेगा भाई, एक इंसान तो सोशलाइजेशन इंपॉर्टेंट है ना, वो ढूंढेगा उस उन ग्रुप्स को जहां पर उसको एक्सेप्टेंस मिले। अब उसको एक्सेप्टेंस मिल रहा है उस ग्रुप में कि जो ऑलरेडी क्राइम कर रहे हैं, तो वापस वहीं चला गया इंसान। सो व्हेन वी आर वर्किंग फॉर एनी कॉज इंक्लूडिंग एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, वर्किंग विद इंडिविजुअल इज इक्वली इंपॉर्टेंट, एंड ऑल्सो विद द फैमिली एंड द नियर बाई सराउंडिंग्स, इंटरपर्सनल जिसको हम कहते हैं, देन द कम्युनिटी, कम्युनिटी पर भी काम करना बहुत जरूरी है, उसके बाद फिर ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर काम करना जरूरी है कि जहां पर लोकल एडवोकेसी और मोबिलाइजेशन की बात हो, एंड देन पॉलिसी। एक बहुत बड़ा सवाल लोगों के मन में आता है, एग्जाम्पल वो है जो कि मैंने आपको एक डिस्कशन किया था अंडर वॉश, है ना, वॉश वाटर सैनिटेशन एंड हाइजीन, जो वॉश का एक प्रोजेक्ट है अंदर स्वच्छ भारत मिशन, जिसमें कि काफी इंपॉर्टेंस मानी गई है सोशल एंड बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन की, क्योंकि टॉयलेट ठीक है, टॉयलेट कंस्ट्रक्शन है, लेकिन टॉयलेट यूजेज ना हो, टॉयलेट यूजेज ना हो, लोगों ने एक्सप्लोर किया क्यों, वाई आर नॉट यूजिंग टॉयलेट्स, लोग कह रहे हैं कि, या फिर क्यों, शुरुआत की बात बता रहा हूँ, क्यों टॉयलेट कंस्ट्रक्शन आप नहीं कर, कि एज अ पार्ट ऑफ कल्चर टॉयलेट कैन नॉट बी इनसाइड द होम। अब बताइए आप क्या करेंगे इस केस में, कि जहां पर कोई इंसान ये कहे कि टॉयलेट कंस्ट्रक्शन तो घर के अंदर नहीं हो सकता, तो घर के बाहर थोड़ी ना होगा, अंदर ही होगा, और एज अ पार्ट ऑफ कल्चर है कि नहीं हो सकता, अब उसमें कैसे आप बैलेंस निकालेंगे, कैसे नेगोशिएशन करेंगे, कैसे समझाएंगे। टॉयलेट बन गया मान लीजिए, अब लोग यूज नहीं कर रहे, क्यों भाई, जबरदस्ती बना दी, हम नहीं करेंगे घर के अंदर यूज, या फिर हम तो ये मान के चल रहे हैं इवन इफ आर्किटेक्चरली बिल्कुल परफेक्ट डिजाइन है, लेकिन लोगों का कुछ का मान लीजिए ये कहना है हम दूसरे यूज नहीं करेंगे, हमारा तो ये मानना है कि बराबर में हैंडपंप में पानी गंदा होता है, हम नहीं करेंगे। अब बताइए आप क्या करेंगे इस केस में, एडोलेसेंट गर्ल्स हैं, है ना, देर आर इशूज ऑफ मेंस्ट्रुअल हाइजीन, येट नोबडी इज टॉकिंग अबाउट इट, है ना, रूरल विलेजेस में उसका सैनिटेशन के इश्यूज हैं। तो ये सारी की सारी जितनी भी चीजें हैं, ये सारी की सारी चीजें कैन बी सॉल्व थ्रू एसबीसीसी बाय अप्लाइंग इंटायरली कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन, है ना, फॉर एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन और अदर इशूज, फॉर कलेक्टिव एक्शन। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट कलेक्टिव एक्शन, जैसे कि ग्रास रूट मूवमेंट्स हुए हैं, कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी, जैसे कि
empowering communities to take collective responsibility or advocacy or through action, है ना, community organization play a role in advocacy. एक और बहुत बड़ा चैलेंज है, एक चैलेंज ये है कि जाते जाते मान लीजिए मैं आपको ये बताऊं कि कम्युनिटी हैज बीन ऑर्गेनाइज्ड, कोई इशू नहीं है, आपने बहुत अच्छा काम किया, कम्युनिटी में सस्टेनेबल इंपैक्ट आया, कम्युनिटी ऑर्गेनाइज हो गई, कम्युनिटी ने माना कि हाँ ये गंदगी हमारी प्रॉब्लम है, कूड़ा हमारा प्रॉब्लम है, हमको बर्निंग नहीं करनी चाहिए, इससे बहुत धुआं होता है, वी शुड गो फॉर एलपीजी, वी शुड गो फॉर अदर सोर्सेस विच प्रोड्यूसेस लेस पॉल्यूशन. आपने सब चीजें करी, यहां तक तो कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन खत्म हो गया, लेकिन एक और इंपॉर्टेंट कंपोनेंट मिस हो गया. अब लोगों ने ये कहा कि आप देखिए सर, आपने तो हर चीज करवाई हमसे, आप तो 6 महीने से आ रहे हैं यहाँ पर, खूब मीटिंग्स हुई, हमने तो पूरे घर घर सफाई करी, हमने तो पूरी और हम तो पूरा ध्यान रख रहे हैं. लेकिन एक और चीज आती है कि कूड़ा तो उठाने वाला कोई नहीं आ रहा. भाई जब कूड़ा नहीं उठेगा, यहां तक हम कूड़ा थोड़ी ना उठाएंगे, भाई हमने तो एक डेजिग्नेटेड प्लेस पे जाके रख दिया, यहां से भी तो आगे जाना चाहिए. वेस्ट सेग्रीगेशन हमने करके दिया, स्टेट सेग्रीगेशन की बात होती है ना, रिसाइकल रिड्यूस वाली जो बात है 3 आर्स की, हमने तो रिसाइकलिंग भी कर रहे हैं, हमने तो रीयूज भी कर रहे हैं, रिड्यूस भी कर रहे हैं, वेस्ट को सेग्रीगेट भी कर रहे हैं, लेकिन डंप तो हो रहा है, वो जाकर अभी भी अनसेग्रीगेटेड वेस्ट में सब मिल जा रहा है. अब हम क्या करें, तो हम तो डीमोटिवेट हो रहे हैं ना इस चीज को लेकर. तो कम्युनिटी एम्पावरमेंट जो है वो सिर्फ यहीं पर खत्म नहीं होता है. कम्युनिटी एम्पावरमेंट एक और स्टेप है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, जहां पर सिर्फ रियलाइजेशन ऑफ नीड एंड इंटरवेंशन, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन वो ठीक है, जिसे मैंने आपको कहा था कम्युनिटी लीडरशिप कैसे डेवलप होगा, लीडरशिप कलेक्टिव एक्शन, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी इज वन थिंग, कलेक्टिव एक्शन कैसे आ रहा है. हम एक मेथड पढ़ाते हैं सोशल वर्क में कि वेयर कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन एंड्स सोशल एक्शन स्टार्ट्स. कि सब कुछ कर लिया, कूड़ा डेजिग्नेटेड प्लेस में हो गया, अब नहीं उठ रहा, ओवरफ्लो है, एसेंशियल सर्विसेज भी तो इंपॉर्टेंट है ना साथ साथ. वो एसेंशियल सर्विसेज के लिए अगर कम्युनिटी के लोग मिलकर अगर एक रिक्वेस्ट एप्लीकेशन भी डाल रहे हैं, दिस इज अगेन अ स्टेप ऑफ डेवलपिंग कम्युनिटी लीडरशिप, ऑर्गेनाइजिंग कम्युनिटी टू अंडरस्टैंड द सॉल्यूशंस ऑफ द प्रॉब्लम. क्योंकि आपको मैं वापस उसी डेफिनेशन में लेके जाना चाहता हूं कि जहां पर ये बोला गया था कि फाइंडिंग दी, आप देखिए, फाइंड्स द इंटरनल रिसोर्सेज और एक्सटर्नल टू डील विद द नीड्स, है ना. व्हाट इज द रिसोर्सेज, रिसोर्सेज कैन बी एनीथिंग, इंटरनल रिसोर्स होती है, एक्सटर्नल रिसोर्स होती है, रिसोर्सेज कैन बी फिजिकल रिसोर्सेज, नॉन फिजिकल रिसोर्सेज, कुछ भी चीजें, लेकिन उसकी नॉलेज कम्युनिटी के लोगों को होनी चाहिए खुद से. जैसे हम ये कह रहे हैं कि वी हैव टू स्टार्ट एनएफई क्लासेस, कुछ दिनों के लिए करनी है, बाद में बच्चों को स्कूल में हम लिंक करेंगे, गांव में स्टार्ट करनी है, कहां पर करें, इंक्लूसिव प्लेस होनी चाहिए, इंक्लूसिव प्लेस में पंचायत घर है, पंचायत घर में आपने स्टार्ट करा, पंचायत घर इज वन रिसोर्स फॉर यू, है ना. कम्युनिटी में डॉक्टर्स हैं, रिसोर्स है, रिसोर्स पर्सन है मतलब एल्डर्स हैं जिनकी कम्युनिटी के लोग बात मानते हैं, रिसोर्सेज हैं. एक्सटर्नल रिसोर्सेज क्या है, स्कीम्स, प्रोग्राम्स, प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप, पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप, मान लीजिए बच्चों के लिए किसी और एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन का, एलपीजी, उज्ज्वला योजना, क्या क्या चीजें प्रोटेक्शन के लिए हैं, क्या क्या चीजें एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी के लिए स्कीम्स हैं, वो चीजें जो कि लोग उस स्कीम्स का फायदा ले सकते हैं, ये सब के सब एक्सटर्नल रिसोर्सेज हैं, विच आर अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, है ना. मैंने वही जो कहा ना कि इसमें इन्वॉल्व द पीपल, तो वही एग्जांपल मैं वापस लेके आना चाहूंगा. जैसे मैंने कहा किसी को व्हील चेयर की या हियरिंग एड्स की जरूरत है, आपने उसकी मदद करी, आधार कार्ड बनवाया, सब फॉर्म बनवाया, इज इट द एम्पावरमेंट, नहीं. इसके बजाय आपने कम्युनिटी में किसी और इंसान को समझाया, उनकी मदद के लिए बोला और पूरा इन्वॉल्व किया, या तो फैमिली मेंबर या किसी इंसान को या किसी यूथ को मे बी, और उससे पूरा काम करवाया कि ये तरीका है, ये ऐसे फॉर्म भरा जाएगा, ऐसे वो होगा, जाके वहां पर जमा कर कर आओ. अब कम्युनिटी में वो लीडर बन, मतलब एक एम्पावरमेंट आ गया, अब हर इंसान उससे मदद के लिए मांगेगा कि यू नो द प्रोसेस, हेल्प अस आल्सो.
आपने अब एक सस्टेनेबल इम्पैक्ट छोड़ दिया कम्युनिटी में कि आपने इस तरीके से कम्युनिटी के लोगों को तैयार किया जी. सो फॉर दैट देर आर वेरियस SBCC स्ट्रेटेजीज एंड दीज SBCC स्ट्रेटेजीज विच इन्वॉल्व फॉर एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन वेरियस जैसे व्हाट वी कैन डू वी कैन हैव एन अवेयरनेस कैंपेन वही सब इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन एजुकेशन कम्युनिकेशन बिहेवियर चेंज एंड सोशल एंड बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन का यही पूरा एक प्रॉपर फ्रेमवर्क के बाद कुछ स्ट्रेटेजीज हैं विच आई हैव लिस्टेड आउट. जैसे कि अवेयरनेस कैंपेन एक लार्जर फ्रेमवर्क की बात है आप उसी हिसाब से सोच के चलिएगा जैसे ये पूरा बना हुआ है पॉलिसी ऑर्गेनाइजेशन कम्युनिटी इंटरपर्सनल इंडिविजुअल इंडिविजुअल एट फर्स्ट पॉलिसी एट दी लास्ट मतलब एडवोकेसी. तो अवेयरनेस कैंपेन जैसे कि सोशल मीडिया पर अवेयरनेस कैंपेन बहुत लोग चलाते हैं अलग अलग कंट्रीज में अलग अलग हुआ है जैसे बाली में यूज ऑफ सिंगल यूज प्लास्टिक और अदर कंट्रीज में अलग अलग हुआ है. कुछ रीजनल लेवल्स पर कुछ इनिशिएटिव्स ऐसे हुए हैं जिस इनिशिएटिव्स में बैनिंग ऑफ सिंगल यूज प्लास्टिक पॉलिथीन कम्प्लीटली इन प्लेस है कुछ हिल स्टेशन पे ऐसी ऐसी चीजें हैं कुछ. तो वही चीजें हैं ना कि टू रीजनल टू लार्जर फ्रेमवर्क है ना टू ग्लोबल टू नेशनल टू ग्लोबल वही रीजनल जो है छोटे छोटे जो इनिशिएटिव्स हैं उसको भी आप प्रमोट कर सकते हैं थ्रू सोशल मीडिया थ्रू पब्लिक इवेंट्स और थ्रू ट्रेडिशनल मीडिया. देन इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग मतलब स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज में स्टूडेंट्स शुड बी अवेयर अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन व्हाट इज सस्टेनेबल चेंज और क्या दिक्कतें आती हैं अगर सस्टेनेबल चेंज नहीं होता है तो. एंड देन कम्युनिटी वर्कशॉप्स जो कि हम कम्युनिटी में जाके कर सकते हैं एंड देन वी कैन हैव एन ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म्स इन ऑर्डर टू इंश्योर दैट देयर आर स्टूडेंट्स हु आर टेकिंग दोस कोर्सेस सो दैट दे कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज द इश्यूज ऑफ एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन इन ऑर्डर टू एंगेज कम्युनिटी. कम्युनिटी एंगेजमेंट में जैसे मैंने आपसे बोला था लोकल एक्टिविज्म वही मैंने आपको एग्जांपल बताया कि जहां पर somebody is helping the person, if somebody is going राइटिंग एन एप्लीकेशन के भाई यहाँ पर गंदगी है कूड़ा है हम लोग पूरा तैयार है साफ करने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन शुड ऑल्सो हेल्प इन्वॉल्व लोकल एक्टिविज्म. देन स्टेक होल्डर कोलैबोरेशन विच मींस पीपल्स पार्टिसिपेशन है ना वो स्टेक होल्डर्स जिनके लिए प्रॉब्लम है जिनकी प्रॉब्लम है देन वी कैन इनिशिएट सम ग्रास रूट मूवमेंट्स. अलग अलग मूवमेंट्स के अलग अलग एग्जाम्पल है वो मूवमेंट्स के जिसमें कि ग्रास रूट लेवल पर कम्युनिटी के लोग खुद अपने अंदर एक चेंज लाने की कोशिश करें. फिर मैंने आपको वही उसी सर्कल में पॉलिसी एडवोकेसी की बात है ना सबसे ऊपर पॉलिसी लेवल पर तो क्या है इन्फ्लुएंसिंग द लेजिस्लेटर्स फॉर वेरियस लेजिस्लेशंस फॉर वेरियस पॉलिसीज फॉर वेरियस स्कीम्स रिलेटिंग टू एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन. जैसे चीजों में बदलाव आता है धीरे धीरे करके ऐसे ही जैसे कि एग्जाम्पल है राइट टू एजुकेशन का. अब राइट टू एजुकेशन एक्ट तो एक दिन में नहीं बना राइट टू एजुकेशन एक्ट में बहुत सारे लॉबिंग हुई है इन्फ्लुएंसिंग हुई है ना सोशल एडवोकेसी की जो हम बात करते हैं पॉलिसी लेवल पर. अब ये हिस्ट्री तो बहुत पुरानी है एजुकेशन की ब्रिटिश एजुकेशन एंशियंट एजुकेशन इन इंडिया फिर आफ्टर इंडिपेंडेंस चीजें बनी 1968 पॉलिसी 86 पॉलिसी रिवाइज इन 1992 देन कॉन्स्टिट्यूशनल 86 अमेंडमेंट बना फिर 86 अमेंडमेंट 2002 में बना राइट टू एजुकेशन 2009 में बना. इस बीच में एडवोकेसी वी नीड टू अप्लाई इम्प्लीमेंट कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल 21A आर्टिकल 45 फॉर एजुकेशन विच इन्वॉल्व कंपल्सरी फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन फ्रॉम 6 टू 14 ईयर्स. तो ये सब की सब चीजें क्या है दिस इज रिगार्डिंग द पॉलिसी एडवोकेसी. ठीक है देन वी कैन ऑल्सो इनिशिएट वर्किंग विद एनजीओस जो कि आज काफी इंपॉर्टेंट माना गया है सोशल एंड बिहेवियर चेंज कम्युनिकेशन सस्टेनेबल कम्युनिकेशन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं हमारे पास 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स उसी में एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन इज वन एंड देन वी हैव आल्सो रिटन द पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप. ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसी के लिए देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आल्सो रिकॉग्नाइजेस द इंपॉर्टेंस ऑफ वॉलंटरी सेक्टर एंटायर वर्ल्ड अंडरस्टैंड द इंपॉर्टेंस ऑफ एनजीओ और वॉलंटरी सेक्टर इसीलिए वी हैव नेशनल पॉलिसी ऑन वॉलंटरी सेक्टर 2007. दिस पॉलिसी इंश्योर्स प्रोवाइडिंग दी इनेबलिंग एंड सपोर्टिंग एनवायरमेंट टू नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन. तो इसको और ज्यादा प्रमोट करने की जरूरत है क्योंकि देखिए एनजीओ खासकर ग्रास रूट ऑर्गेनाइजेशन तो लोकल काम कर रही है दे नो पीपल दे अंडरस्टैंड द रूट कॉज सो दे आर विल बी बेटर एट इम्प्लीमेंटिंग द इश्यूज है ना. उसके बाद देन
We need to have a mass behavioral change campaigns in order to reduce waste, sustainable consumption, energy conservation. इसको लेकर mass behavioral change campaigns कर सकते हैं. With this, I'll end my presentation because we have some time left for discussion. Discussion relating to if you want to share your experiences, या फिर आज कुछ if I was able to make और if we are able to have some impactful discussion today, कुछ हम लोग इस चीज से सीख पाए, अगर आप इस चीज को लेके शेयर करना चाहें या अपना कोई कंसर्न शेयर करना चाहें या कुछ और आप कोई कोई केस स्टडी आप शेयर करना चाहें, so you are open for that. सर नमस्कार, मैं ज्ञानेंद्र बात कर रहा हूँ मुरादाबाद से. जी ज्ञानेंद्र साहब. सर मैं एक दो सिचुएशंस आपके सामने पुट अप करना चाहता हूँ और थोड़ा आपका ओपिनियन चाहता हूँ. जी जी सर, जैसे जो हमारी ट्रेन्स हैं उनमें टॉयलेट्स काफी गंदे रहते हैं जी, और वहाँ पे स्टिकर्स वगैरह लगे होते हैं कि यूज करने के बाद फ्लश करिए, साफ सुथरा रखिए, आप ही को यूज करना है. लेकिन जो पॉपुलेशन उसमें ट्रेवल कर रही है, एक तो वो बहुत हेट्रोजीनस है, कल्चरली डाइवर्स है, और वो सर रैपिडली चेंज हो रही है, हर बार चेंज हो रही है. सर उस केस में हम कैसे इंश्योर कर सकते हैं हाइजीन वाला पार्ट, एक तो ये इशू है सर. ठीक है, और बहुत इम्पोर्टेंट इशू है आपने जो उठाया है. जी जी, और दूसरा है सर कि जो इंडिजिनस कम्युनिटीज हैं उनका जो रहन सहन है वो इन जनरल काफी सस्टेनेबल होता है, इन्वायरमेंट को ज्यादा हार्म नहीं पहुंचाते हैं. लेकिन जब सर कॉमर्शियल इंटरेस्ट आ जाते हैं तो बहुत सारे एडवोकेसी ग्रुप्स होते हैं जो उनके इंडिजिनियस कम्युनिटी के बिहेवियर को चेंज करने के लिए कम्युनिकेट करने लगते हैं, जो कि कहीं से भी सर इन्वायरमेंट के लिए सही नहीं है. तो उस सिचुएशन को सर कैसे टैकल किया जाए. थैंक यू सो मच सर. ठीक है, देखिए मैंने जो वही वाली बात आपसे बोली थी ना कि रिगार्डिंग ट्रेंड्स के जो टॉयलेट की आप बात कर रहे हैं, देखिए मेरा मैंने आपसे बोला था सोशल प्रॉब्लम एक अनियन लेयर की तरह है, यही मैंने कहा था. टॉयलेट गंदे हैं ट्रेन के इज अ प्रॉब्लम, लेकिन जब आप अनियन को और आप करेंगे तो आप उन लोगों का बिहेवियर देखेंगे तो आर दे लाइक दैट एवरीवेयर, क्या हो ही एसोसिएटेड है जो कि कोने में जहां मौका मिला पान की पीक थूक दी, गुटखा थूक दिया, गंदगी थूक दी, है ना. ये भी तो वो भी तो एक्चुअली प्रॉब्लम वही चीज है, कहीं मौका मिला कूड़ा फेंक दिया. सिर्फ वही इंसान, एक इंसान इज अ पार्ट ऑफ टॉयलेट गंदा करना ट्रेन के, एक इंसान वही सेम इंसान इज अ पार्ट ऑफ जो है उसने स्पिटिंग एवरीवेयर, वही इंसान इज अ पार्ट ऑफ कूड़ा कहीं भी फेंक देना. तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं वो बिहेवियर में जो एक इशू है वो एक लार्जर लेवल पर उस पर काम करने की जरूरत है थ्रू टारगेटेड इंटरवेंशन. जब मैंने वही कहा ना कि जब आप उसकी कम्युनिटी लेवल पर अगर काम हो रहा है वहां पर उस इंसान को सिर्फ लिटरेसी नहीं बल्कि थ्रू क्वालिटी एजुकेशन, थ्रू अवेयरनेस, थ्रू बिहेवियर मॉडिफिकेशन हो रहा है, उसका इम्पैक्ट आपको ट्रेन में भी दिखेगा. मैं कहता हूँ ट्रेन सीख गया, एक इंसान अकेला जब कोई नहीं देख रहा इवन विदाउट कैमरा, है ना, कोई इंसान कूड़ा क्यों फेंक रहा है, कम्युनिटी अवेयरनेस नहीं है ना. एक बहुत देखिए लार्जर टर्म है जिसको मिस हो गया आपको बताना, उसको हम कहते हैं, इसको आप समझिए, इसको हम कहते हैं सेंस ऑफ कम्युनिटी ओनरशिप. ये कैसे ये अगर डेवलप कर पाया कम्युनिटी ओनरशिप का सेंस, हम कहते हैं ना कि भाई वेस्टर्न उसमें कंट्रीज में लोग कूड़ा नहीं फेंकते, किसी ने फेंक दिया तो उसने उसको वापस कर दिया कि आपने कैसे फेंक दिया, उठा के कोई गंदगी देखी कहीं वेस्ट पे डाल दी, ये सब होता है सेंस ऑफ कम्युनिटी ओनरशिप का. इफ यू हैव द सेंस ऑफ कम्युनिटी ओनरशिप कि भाई ये दिस इज माई कम्युनिटी, दिस इज माई कंट्री, दिस इज माई स्टेट, मैं गंदगी करूंगा तो मतलब ये कहां जाएगा, वो कम्युनिटी ओनरशिप के सेंस को डेवलप करने के लिए कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन जरूरी है. जब आप उस कम्युनिटी में काम करेंगे तो आपको उस इंसान का बिहेवियर सिर्फ घर पे ही नहीं अच्छा दिखेगा, कम्युनिटी में अच्छा नहीं दिखेगा, पूरी सोसाइटी में अच्छा दिखेगा, इंक्लूडिंग ट्रेन्स एंड एवरीवेयर. तो आप इसको समझिए ज्ञानेंद्र साहब, आई होप दैट आई वॉज एबल टू डिस्कस दैट प्रॉब्लम. जी सर, थोड़ा सा इसमें मेरा कंसर्न बस ये है कि जो हमारा टारगेट ग्रुप है ट्रेन के केस में सर वो चेंज हो रहा है, तो हम उसको टारगेट कहाँ कर पाएंगे, बस यही. सर मेरा एक प्रश्न है, जिज्ञासा बस. हेलो, अभी शायद डिस्कनेक्ट हो गए हैं ऐसा लग रहा है. जी मैं सुन रहा हूँ. हाँ सर मेरा एक प्रश्न है जी. हेलो, डिस्कनेक्ट हो गया था. जी,
जी हाँ बिल्कुल सर, मैं ये जानना चाह रहा था कि जो व्यक्ति काम करता है, जो वास्तव में सफाई करता है, उस व्यक्ति को रिवार्ड नहीं मिलता है, और जिसने कभी झाड़ू तक नहीं उठाया है उसको रिवार्ड मिलता है। और दूसरा सर प्रश्न ये है कि बहुत से ऐसे नेता हैं कि कूड़ा फेंक देते हैं, फेंकने के बाद उसकी सफाई करते हैं, तो जो समाज पर इसका इम्पैक्ट जो गलत जाता है, इसको सर आप कैसे देखते हैं? बिल्कुल बिल्कुल, ये वाले इश्यूज हैं, बिल्कुल एकदम जाहिर सी बात है। लेकिन मैं आप थोड़ा सा पहले जो है वो ज्ञानेंद्र साहब का एक और डिस्कशन करना चाहूंगा, इसमें कि उन्होंने ये बोला कि इंडिजिनियस कम्युनिटीज आर प्रैक्टिस वेरियस सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस, लेकिन जब एडवोकेसी ग्रुप या बाकी लोग कोशिश करते हैं तो फॉर एंड देन पीपल विद द कमर्शियल इंटरेस्ट व्हेन दे डू दैट देन बेस्ड ऑन दैट कि कुछ प्रॉब्लम आती है। देखिए इसमें ज्ञानेंद्र साहब थोड़ा सा एक चीज ये है कि देखिए एक हो गया कल्चरल असिमिलेशन, है ना, जहां पर मेजॉरिटी कल्चर इज चेंज्ड, है ना, तो खत्म हो जाए, हैज चेंज्ड द माइनॉरिटी कल्चर। एक हो गया आपका कल्चरल, मतलब जिसको हम बोलते हैं एकल्चरेशन। एकल्चरेशन क्या है कि व्हेन द पीपल आर एबल टू रिटेन देयर कल्चर एंड ऑल्सो व्हेन दे आर एबल टू हैव द नेसेसरी इंटरवेंशंस व्हिच आर रिक्वायर्ड। दोनों चीजें देखिए, एकल्चरेशन पे ज्यादा फोकस करना जरूरी है बनिस्पत असिमिलेशन, क्योंकि असिमिलेशन में तो जाहिर सी बात है कि इंडिजिनस कल्चर भी खत्म होने के कगार पे हो जाता है। प्रिजर्वेशन ऑफ कल्चर इंपॉर्टेंट है। ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस विच आर नॉट हार्मफुल नीड्स टू बी एम्ब्रेस्ड मोर, है ना, जो अच्छी है उनको और ज्यादा एम्ब्रेस करना है, क्योंकि वही एक यूनिकनेस ऑफ कल्चर लेकर आती है। लेकिन साथ साथ आपको ये भी मानना पड़ेगा कि देर आर ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस विच आर वेरी हार्मफुल। क्या आप उसको लेफ्ट अनअटेंडेड अगर करेंगे क्या वो सही रहेगा? जैसे कि वेरी बहुत बीमारियां थी, लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम थी लोगों की, जब लोगों के पास वैक्सीन नहीं थी, चीजें नहीं थी, तो क्या आज के टाइम में आप एजुकेशन को एस्केप कर सकते हैं, हेल्थ केयर को एस्केप कर सकते हैं, वैक्सीन को एस्केप कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो इसलिए असिमिलेशन ना हो, एकल्चरेशन हो इज अ बेटर ऑप्शन, ठीक है ना। आई होप कि ये थोड़ा सा एक अंडरस्टैंडिंग था। सर वास्तव में जो सफाई करता है उसे रिवार्ड नहीं मिलता है, और ऐसे व्यक्ति को मिलता है रिवार्ड जो कभी झाड़ू ही नहीं उठाया हो। और दूसरा जो प्रश्न ये है कि बहुत से ऐसे नेता हैं कि वो पहले जो कूड़े जो है कि किसी स्वच्छ स्थान पर फेंक देते हैं और फेंकने के बाद उसकी सफाई करते हैं, इसको सर आप कैसे देखते हैं जागरूकता के नजरिए से? देखिए अब ये चीज है जो कि वाकई में बहुत बड़ा इशू है, मतलब अब ये तो है इशू, मतलब What can I say about it? This is the issue. We all know. देखिए सब लोग यहाँ पे स्क्रीन पे देख भी रहे हैं और सब मुझे देख भी रहे हैं स्क्रीन पे, तो we all agree that yes, ये एक issue है। अब मेरा तो ये मानना है कि नेता क्या सलूशन करते ही नहीं। जी सर हाँ, तो क्या मानना है करते ही नहीं करते करते ही पोरवाल। मैंने देखिए मैंने जब लीडरशिप की बात करी ना, तो मैंने कम्युनिटी लीडरशिप की बात करी, है ना। कम्युनिटी लीडरशिप डज नॉट मीन के फॉर्मल स्ट्रक्चर लीडरशिप की मैंने बात करी कि आप किसी को जो है वो वाली फॉर्मल लीडरशिप बने कि जहां पर वो बोर्ड मेंबर बने या कुछ बने। मैंने सिर्फ कम्युनिटी लीडरशिप का जो कॉन्सेप्ट है ना, वो सिर्फ ये चीज नहीं है कम्युनिटी लीडरशिप का मतलब वार्ड मेंबर। कम्युनिटी लीडरशिप का मतलब है कि लोकल प्लेयर्स का एम्पावरमेंट इतना करना कि दे आर एबल टू टेक अप द इशू वो उन सब, ताकि वो एक कम्युनिटी ओनरशिप का सेंस डेवलप। ठीक, तो वो लीडरशिप जरूरी है, कम्युनिटी लीडरशिप मींस सेंस ऑफ ओनिंग द कम्युनिटी। उसके अलावा जो बाकी इश्यूज हैं, देखिए वो तो इश्यूज हैं। जी अजय साहब आप कुछ कह रहे थे? सर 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 मैं अपनी बात ये कहना चाहूंगा कि वो एक शेर है कि चाहते हैं हम भी बड़े जोश में भगत सिंह फिर पैदा हो लेकिन पड़ोस में। जी एग्जैक्टली सर, सिनेरियो जो हो जाता है कि जहाँ कॉमर्शियल बेनिफिट्स या उनकी एक्टिविटी की बात आ जाती है, रूल्स नॉर्म्स और चीजों के थॉट्स चेंज हो जाते हैं। और सर एग्जैक्टली सिनेरियो ये हो जाता है कि हम केवल दिवसों पर वर्ल्ड हेल्थ डे
या योगा डे, या हम सिर्फ और सिर्फ अपने इंटेलिजेंसिया को सिर्फ उन दिवसों पे हम फोटो खींचने के लिए हम बना देते हैं, बाकी चीजें सर टू बी फ्रेंकली काफी कुछ अब्सेंस रह जाती है। बिल्कुल बिल्कुल, वही चीज मैंने कहा ना कि हम सब कुछ कर रहे हैं फिर भी वो क्यों बिहेवियर मॉडिफाई नहीं हो रहा, तो दिस इज व्हाट वी हैव डिस्कस टुडे। तो सर एक मेरा क्वेश्चन है, मेरा एक क्वेश्चन है कि आपने सर जो आपने सोशल बिहेवियर के लिए जो थ्योरी आपने मैच की स्टेप बाय स्टेप ऐसे चीजों को हमें डेवलप करना चाहिए और अवेयरनेस पैदा करनी चाहिए, लेकिन ये एक स्मूथ प्रोसेस जैसा लगता है, लेकिन जो उसमें चैलेंजेस हैं उसमें बहुत से ऐसे सामने लोग आएंगे जो आपकी बात को कतई मानने को तैयार नहीं रहेंगे, हो सकता है वो आपको मारने के लिए भी दौड़ा ले। बिल्कुल, उनसे कैसे टैकल करेंगे? बिल्कुल, चैलेंजेस तो देखिए आते हैं, मैंने तो आपको बताया ना कि मतलब जब जो है डोर टू डोर सोशल वर्क का जो बिहेवियर है, सोशल वर्कर का जो बिहेवियर है, वो जो कैरेक्टर है वो कैसा होना चाहिए? बिल्कुल, मैंने आपको वही तो एग्जाम्पल भी बताया था कि जब डोर टू डोर भी हो रहा है, अगर मोबिलाईजेशन हो रहा है, लोग मार के भगा रहे कि आप जो है वो क्यों हमारे घर में कुछ परेशान करने आ रहे हैं, तो फिर आपको यू नीड टू हैव, मैंने कोई बताया ना कि जब आप उस कम्युनिटी की अंडरस्टैंडिंग आपने कर ली, तो अब आपने देख लिया कि भाई डोर टू डोर मोबिलाइजेशन भी काम नहीं कर रहा, लोगों को समझाना भी काम नहीं कर रहा, तो कुछ तो अल्टरनेट स्ट्रेटेजी अपनानी पड़ेगी। जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया कि वर्किंग विद फेथ बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन, उन लोगों ने सारे कम्युनिटी के रिलीजियस लीडर्स को समझाना शुरू करा, अब लोकल रिलीजियस लीडर नहीं समझ रहे तो आपने रीजनल रिलीजियस लीडर, स्टेट रिलीजियस लीडर, नेशनल रिलीजियस लीडर्स को समझाना शुरू करा, वहां से जो है वो उन्होंने उनको समझाना शुरू करा, एक चेन बनी है ना, ग्रास रूट में अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई, इश्यूज को लगे, इंटरवेंशंस फेल हुए, आप ऊपर बढ़ते चले गए, आपने वहां से समझाने की कोशिश करी, तब लोग समझे, लोकल रिलीजियस लीडर उन्होंने कम्युनिटी के लोगों को समझाया, मतलब कहीं ना कहीं सस्टेनेबल इम्पैक्ट के लिए आपको ट्राई एंड टेस्ट को करना पड़ता है। देखिए नहीं तो कम्युनिटी के अंदर एक चीज होती है, देखिए हमेशा मान के चलिए आप जब भी किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने जाएंगे, आप हमेशा एक चीज को हमेशा फेस करेंगे, और वो आप करेंगे कम्युनिटी रेजिलियंस, ये भी एक टेक्निकल टर्म है, कम्युनिटी रेजिलियंस हमेशा रही इन दिस वर्ल्ड। हम लोग जो है वो चेंज इतना पसंद नहीं करते हैं, रेजिलिएंट होते हैं हम लोग चेंज के लिए, क्योंकि कंफर्ट जोन से बाहर जाना होता है, ट्रेडिशंस को क्या पता तोड़ने की बात कर रहे हो, तो उसमें ऑफ कोर्स उसी के लिए पूरा कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन है। देखिए टाइम हो चुका है, आई थिंक यू हैव अनदर लेक्चर आल्सो, इट इज ऑलरेडी 10:30, तो मेरे ख्याल से आपका एक लेक्चर भी होगा। कोई क्वेश्चन? आई वुड लाइक टू ऐड समथिंग सर। थैंक यू सर। देखिए बूंद बूंद से घड़ा भरता है, हमारे सामने सब कई ऐसे केस स्टडीज हैं जिसमें हम लोग देख सकते हैं, राजा राममोहन राय जी ने जो सती प्रथा का उन्मूलन किया, सर काफी धार्मिक कारण थे, लोग उनके अगेंस्ट थे, लेकिन समय बीतने के साथ साथ काफी प्रयास के बाद ये सफल हुआ। उसमें हम अन्ना जी, अभी करंट में हम कुछ समय पहले अन्ना जी के आंदोलन को हम लोग देख सकते हैं, जिसमें भ्रष्टाचार को, अगर किसी का बेटा रेलवे में होता था, रेलवे में होता था सर, वो ब्राइब लेता था, रिश्वत लेता था, तो उसको अच्छा माना जाता था, लेकिन उस आंदोलन के बाद उस आंदोलन के बाद से ब्राइड को, रिश्वत को, करप्शन को बुरा समझा जाने लगा। आज किसी यहाँ रिश्ता आता तो ये नहीं कहा जाता कि हमारा बेटे की इनकम इतनी है, ऊपरी कमाई इतनी है, क्योंकि ऊपरी कमाई के लोग अब कंसीडर करने लगे हैं कि दिस इज द रॉन्ग, ये गलत है। तो सर आपने जैसा सही बताया, अच्छे चीजों के लिए भी अच्छा प्रयास करना पड़ता है, टाइम टेकिंग होता है, मेनी लिटरेस बुक मेक्स द मिकल, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, तो कई प्रयास हमारे जी संतोष कुमार जी, वो आप पूछ लीजिए, लेकिन अभी देखिए इन्होंने संतोष कुमार साहब ने बिल्कुल सही बात बोली रिगार्डिंग सती प्रथा, सती प्रोहिबिशन एक्ट जो आया, बहुत बड़ी बात है कि जाहिर सी बात है कि आपने इनिशिएट किया, वही बात है ना कि जो मैंने आपको एसबीसीसी ने बताया कि इन्फ्लुएंस करें आप लेजिस्लेटर्स को फॉर ब्रिंगिंग लेजिस्लेशन, यही चीज है जो कि एक सस्टेनेबल इम्पैक्ट लेकर आता है कहीं ना कहीं चीजों में। तो विद दिस आई वुड लाइक टू कंक्लूड माय प्रेजेंटेशन, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन और एनीथिंग, आई एम ऑलवेज ओपन टू डिस्कशन, आई एम फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वर्क, आप वेबसाइट से मेरा नंबर भी देख सकते हैं, कभी भी आप डिपार्टमेंट में आइए, हम सब लोग एक हैं, कभी भी आप अलीगढ़ में आए जरूर मुलाकात करें, एंड व्हेनेवर वी कैन हैव अ मीनिंगफुल डिस्कशन। आई होप दैट आई वाज एबल टू जस्टिफाई टुडेज सेशन। थैंक यू थैंक यू सर।
Thank you.